जिसको भाई بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. گزرتے ہوئے زمانے کی قسم ہے کہ انسان ایک مکمل خسارے میں ہے، مگر وہ نہیں جو ایمان لائے، پھر جنہوں نے اعمال صالحہ کیے، پھر جو ایک دوسرے کو سچائی کی وصیت کرتے رہے، پھر جو ایک دوسرے کو سچائی پر جمنے کی وصیت کرتے رہے. قرآن کریم کی یہ سورت بالکل ابتدائی سورتوں میں سے ہے. مکے میں نازل ہوئی ہے اور اس کے سارے الفاظ آپ کے جانے پہچانے ہیں. عصر کو بھی آپ جانتے ہیں، ڈھلتی ہوئی شام کو کہتے ہیں، انسان سے بھی آپ واقف ہیں، خسر اور خسارہ گھاٹے کو بھی، اس لفظ کو بھی آپ پہچانتے ہیں، کاروبار میں گھاٹا، خسارہ، خسران. ایمان کا لفظ بھی آپ کے لیے جانا پہچانا لفظ ہے، اور اعمال صالحہ کا لفظ بھی آپ اپنی زبان میں استعمال کرتے ہیں. تواصی وصیت کا لفظ بھی آپ کی اردو میں استعمال کیا جاتا ہے، حق کا لفظ بھی استعمال کیا جاتا ہے، اور صبر کا لفظ بھی استعمال کیا جاتا ہے. سارے الفاظ ایسے ہیں اس صورت میں جو آپ کے جانے پہچانے الفاظ ہیں، جن کے مفاہیم سے ایک حد تک آپ آشنا ہیں. اس صورت کو اللہ تعالیٰ نے قسم کے ساتھ شروع کیا ہے، زمانے کی، گزرتے ہوئے زمانے کی قسم ہے. اللہ کا کلام ہے، کسی قسم کھانے کی ضرورت نہیں. لیکن ایک طرف تو اللہ کا کلام ہوتے ہوئے قسم کھائی گئی، اور اس کے ساتھ تاریخ کی شہادت بھی پیش کی گئی. قسم بھی زمانے کی اور تاریخ کی کھائی گئی، اس لیے کہ جو دعویٰ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ انسان مکمل خسارے میں اور مکمل گھاٹے میں، اتنا بڑا ہے کہ اس کے لیے اتنی ہی بڑی دلیل اور اتنی ہی بڑی تاکید چاہیے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنا کلام تاریخ کی شہادت کے ساتھ اور اپنی قسم کے ساتھ اس حقیقت کو بیان فرمایا کہ انسان مکمل گھاٹے میں ہے، خسارے مکمل میں ہے. العصر، تاریخ کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی. العصر، گزرتا ہوا زمانہ، سوریہ جو آپ جانتے ہیں، ڈھلتی ہوئی شام، یہ اس بات کا اشارہ دینے کے لیے کہ انسان کی زندگی جو ہے وہ ایک ڈھلتی ہوئی شام ہے، فرد کی زندگی میں بھی اور اجتماع کی زندگی میں بھی. ہم فرد کی زندگی میں دیکھتے ہیں، آدمی بچپن سے جوان ہوتا ہے، اور پھر بڑھاپے کا ذوق اس محلال اس کے برتاری ہو جاتا ہے. ہم اجتماعی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ نہ جانے کتنی تہذیبیں اس دنیا میں پیدا ہوئی ہیں، بڑی ہیں، اٹھی ہیں، جوان ہوئی ہیں، نیچے آ گری ہیں. نہ جانے کتنی سلطنتیں، نہ جانے کتنی بادشاہتیں، نہ جانے کتنے ذل الہی یہاں جلوہ فروز ہوئے ہیں اور ختم ہو گئے ہیں. اپنی شان و شوکت کے پرچم لہرا کر تاریخ کے صفحات میں نام و نشان نہیں ملتا، ڈھونڈے سے نظر نہیں آتے، کہاں جلے ایک کمکمے کی طرح اور بجھ گئے، کوئی جانتا نہیں. انسان کو چڑھتا ہوا سورج نہیں ہے، انسان ڈھلتی ہوئی شام ہے. انسان کی تاریخ جو ہے زوال کی ایک مکمل داستان ہے، گرنے کی، بربادی کی، تباہی کی. اور اس کو مزید وضاحت کیا اللہ تعالیٰ نے کہ انسان خسارے مکمل میں ہے، پورے ٹوٹے میں ہے انسان. دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے شاید فرمایا کہ انسان کو ہم نے
मुश्किल हालात में पैदा किया है। लकद खलकना इंसान अफी कबद, मुश्किल हालात में रोटी के एक एक लकमे के लिए कमर तोड़ मेहनत करता है सुबह से शाम तक। इसके बाद जो है उसके साथ मर्ज लगे हैं, घाटे लगे हैं, खसारे लगे हैं, दोस्तों की बेवफाइयाँ हैं, जिन पर भरोसा करता है वही धोखा दे जाते हैं। जिनके साथ सारी खुशियाँ वाबस्ता होती हैं वही इंसान को छोड़ के अकेला चले जाते हैं। ये दर्द और ये अज़ियत वो है जो सिर्फ इंसान के हिस्से में आई है, पूरी कायनात में किसी के हिस्से में नहीं आई। इंसान जो है एहसास की शिद्दत अपने अंदर रखता है। इंसान रोटी के लक़्मे के लिए कमर तोड़ मेहनत करता है, अपने स्टेटस बनाने के लिए करता है, फिर उसके साथ मर्ज लगे हैं, कोई भी जानलेवा मर्ज, कोई भी दुख, कोई भी दर्द का एहसास, उसके अपने उसको छोड़ के चले जाते हैं, जो रिश्ते उसको प्यारे हैं वो उसे रूठ जाते हैं, बिल्कुल अपने लोग दगा दे जाते हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं खौफ है। कुरान करीम ने कहा वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुई व नक्सि मिनल अमवाली वल अन्फुसि वस्समरात। हम इंसान को आजमाते हैं, खौफ के हालात, दहशत के हालात इंसान के ऊपर आयद होते हैं, तारी होते हैं इंसान पर। इंसान को माल में, जायदाद में नुकसान पहुँचता है आदमी को, आदमी अपनों के दिए हुए दुख और दर्द को महसूस करता है, आदमी के अपने प्यारे उसके आंखों के सामने उठ जाते हैं। ये सारे दर्द जो सुबह जो ज़िंदगी भर उसके साथ लगे रहते हैं, ये सिर्फ इंसान का खासा है, इंसान के अलावा किसी को ये नहीं मिलते। इफ़लास, दुख दर्द, रोटी के लक़्मे के लिए तड़पना, भागना, दौड़ना, सुबह से शाम तक पसीना बहाना, ये बात सिर्फ इंसान के साथ है। लेकिन इसी के साथ दौलत की बहतायत और इफ़रात भी इंसान के लिए एक अज़ीरी का सबब है, खुशी का सबब नहीं है। जहाँ इफ़लास इंसान के लिए खुशी का सबब है, वहाँ इंसान ने आज मादी असबाब की इस दुनिया में दौड़ में, होड़ में जो कुछ भी हासिल किया है, उसके बाद भी इंसान अपने आप को कामयाब नहीं कह सकता। लियोपोल्ड वेस्ट जो हैं, अल्लामा मोहम्मद असद जो एक मशहूर मुफक्किर हैं, यहूदी मुफक्किर, बाद में मुसलमान हुए, उन्होंने अपना वाकया बयान किया है, इस्लाम कबूल करने का उनकी किताब है रोड टू मक्का, उसमें उसका तर्जमा हुआ है उर्दू में तूफ़ान से साहिल तक। उसमें लिखा है कि मैं जा रहा था एक रोज़ एक ज़मीन दोस्त ट्रेन में बर्लिन के अंदर, सितंबर 1926 का वाकया लिखा है कि ज़मीन दोस्त ट्रेन में जा रहा था बर्लिन में, तो ट्रेन में मैंने महसूस किया मेरे सामने एक आदमी बैठा था, बड़ा खुशहाल लग रहा था, उसके हीरे की अंगूठी थी, एक कीमती बैग उसके उसमें रखा उसके पास रखा हुआ था, उसकी बीवी उसके पास बैठी थी, खुशहाली की झलक थी उसके सामान के ऊपर। लेकिन मैंने उसके चेहरे को देखा तो उसके चेहरे पे एक उदासी नज़र आई फैली हुई, जैसे किसी अजियत से दो चार है, तकलीफ़ की अजियत से दो चार है, फीकी सी मुस्कुराहट मैंने महसूस किया। फिर मैंने कंपार्टमेंट के दूसरे लोगों पर नज़र डाली तो मुझे ऐसा लगा जैसे सारे ही लोग किसी छुपी हुई अजियत का शिकार है, हर आदमी भी कोई ना कोई अजियत है, कोई ना कोई दुख है, ऐसा मुझे महसूस हुआ। मैंने अपनी बीवी से कहा कि देखो इस ट्रेन में सारे लोग बैठे हैं, अभी हाल ही में मगरिब में जो दौलत आई है उसका असर इनके सामान पर, इनके मालो असबाब के ऊपर है, लेकिन इनके चेहरे देखो तो कितने परेशान और जैसे किसी अंदरूनी अजाब से दोचार है, दुख से दोचार है ऐसा लगता है। बीवी ने मेरी तस्दीक की इस बात की कि हाँ लगता है कि जैसे ये लोग किसी अजाब से, किसी दुख से दोचार है, अंदरूनी दुख से दोचार है। इसके बाद हम अपने घर गए, मेरी टेबल के ऊपर कुरान करीम रखा था, यूं ही मैंने खोल कर देखा तो इत्तेफाक से सूरह तकासुर निकल आई। कुरान करीम की आयत थी कि अलहाकुम तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, दौलत में एक दूसरे के बढ़ने की हवस ने तुम्हारी जिंदगी का सुकून छीन लिया, यहां तक कि तुम कब्रों के अंदर जा गिरे, एक दूसरे से बढ़ने की हवस ने तुमको कब्रों तक पहुंचा दिया। तो मैंने अपनी बीवी से कहा कि देखो कुरान करीम ने कितनी सही तस्वीर खींची है और इस वाक़े का कितना सही गिरफ्त की है उसने कि इंसान इस दुनिया में एक झूठे नाम नमूद के लिए, एक झूठी शौकत के लिए असबाब तो मुहैया कर रहा है, सामान तो कर रहा है, लेकिन हकीकी मुसर्रत से और हकीकी खुशी और शादबानी से इंसान महरूम है। ऐसा लगता है जैसे हम खुश खुद नहीं हैं बल्कि दूसरों को खुश दिखाने की कोशिश करें, हमारे पर्दे सरसरा रहे हैं घरों के अंदर, शानदार पेंट कर रखा है हमने मकानों में, अच्छे कपड़े पहनते हैं हम, खूबसूरत कपड़े पहनते हैं, दूसरों के सामने शाइस्ता अतवार बनने की कोशिश करते हैं, अंदर से हमारे दिल इतने खुश नहीं होते जितना हम दूसरों को बताते हैं कि हम कितने खुश हैं, और सारी ज़िंदगी हमारी इसी बताने में गुजर जाती है
कि जैसे हम वो हैं जो नज़र नहीं आ रहे, हालांकि हम वो नहीं होते जो दूसरों को नज़र आते हैं। बाद में लिखा है कि सिर्फ इसी वाक़े ने मुझे इस्लाम के करीब लाया कि उस नफ्सियाती अज़ियत की कितनी सही तस्वीर खींची है कुरान करीम ने, और यही वाक़ा मुझे इस्लाम के अंदर लाया। रोड टू मक्का में उन्होंने लिखा है। तो सिर्फ इफ़लास नहीं, इंसान जो है जिस अज़ियत से दोचार है, जिस खसारे से दोचार है, उसे इफ़लास नहीं है, बल्कि इफ़लास के साथ साथ दौलत की बहतायत, असबाब और माल की जो इफ़रात है, वो भी इंसान के लिए अज़ाब और खसारे ही का सौदा है। इंसान जो है खुश नहीं मईशत और ज़न का, इंसान जो है अफराज का, अमराज का शिकार है। आज यूरोप और अफ्रीका के जितने भी और यूरोप के जितने भी ममालिक हैं, अगर आप दौलत के अतबार से देखें तो सबसे खुशहाल ममालिक होने चाहिए, लेकिन आप देखेंगे कि सबसे ज़्यादा जहनी मरीज़, दिमागी मरीज़ उन्हीं ममालिक में पाए जाते हैं। दौलत अगर कोई खुशी बख्श सकती या मुसरत बख्श सकती या कोई खसारा ना होती वो उसका मिलना, तो कम अज़ कम ये ममालिक जो दुनिया में दौलत के गढ़ कहे जाते हैं, ये तो कम अज़ कम जो है खुशहाल और पुरबसरत मुल्क कहलाए जाते, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। टेंशन, दिमागी अमराज जितने इन ममालिक में हैं, इतना तो एशियाई ममालिक में है भी नहीं। तो इनफरादी ज़िंदगी में इंसान जिस खसारे का सामना कर रहा है वो ये है, और इज्तिमाई ज़िंदगी में इंसान जिन निज़ामों का तजर्बा कर रहा है, जिन निज़ाम हयात का तजर्बा कर रहा है, वो भी इंसान को मुकम्मल तबाही और हलाकत के अंदर पहुँचा रहे हैं। हकीकी शादमानी इंसान को यहाँ नहीं मिल रही है। मुस्तकबिल में क्या होना है वो भी इंसान जानता नहीं अपने बारे में, एक बेयकीनी के गहरे में आदमी खो रहा है। तो कुरान करीम इस वाक़े की पूरी तारीख़ के अंदर तस्वीर खींच रहा है कि ये आज की सूरत हाल नहीं है, बल्कि ज़िंदगी में पूरी तारीख़ की शहादत है कि इंसान हमेशा इसी तरह ठक्कर खाता रहा, इंसान इसी तरह हमेशा बर्बाद रहा, आदमी को कभी सुख की दौलत नहीं मिली, इत्मीनान की दौलत नहीं मिली, आदमी कभी कामयाब नहीं हुआ। इस मादी दुनिया में भी आदमी कभी कामयाब नहीं हुआ। और हकीकी खसारा तो इंसान का वो है कि इंसान अपनी उस हकीकी मंजिल से महरूम है जो आदमी की हकीकी मंजिल है, और इसके बाद जब वहाँ वो पहुँचेगा और मालूम होगा उसको कि जहाँ वो पहुँचा उसके लिए कोई तैयारी उसके पास नहीं थी, और जब अपने परवरदिगार अपने रब के सामने खड़ा होगा, ये आदमी के खसारे और मुकम्मल खसारे की इंतहा हो। तो खसारा मुकम्मल है ये इंसान, यहाँ भी इंसान जो है खुशियाँ बटोरने में लगा रहा, लेकिन खुशियाँ बटोर नहीं सका। शुरू से आखिर तक, बचपन से लेकर जवानी, जवानी से बढ़ापे तक आदमी दौलत कमाता है, खर्च करता है, वसाइल इकट्ठा करता है, और उसके सामने अरमान और आरज़ुएं ऐसे सामने रहती हैं जैसे कि, यानी हर ख्वाहिश और हर खुशी जब तक आदमी को मिलती नहीं तब तक दिलकश लगती है, और हाथ में खुशी आने के बाद हवाब की तरह फूट जाती है, उसमें कोई कशिश नहीं रहती, कोई अट्रैक्शन नहीं रहता। आदमी को लगता है कि आदमी एक शराब के पीछे भाग रहा था, एक फरेब के पीछे भाग रहा था। ये हमारा आप सबका तजुर्बा है। तो कुरान करीम इस बात को कह रहा है कि इंसान मुकम्मल खसारे में है, इतना कि बेवकूफ़ बन रहा है हालात के हाथों, जिन कोशिशों में मसरूफ़ है, जिस जद्दोजहद में लगा हुआ है, वो उसको न मसरत बख्श पा रही हैं, न उसको कामयाबी दे पा रही हैं, न उसके बनाए हुए निज़ाम ज़िंदगी में उसको कामयाब कर रहे हैं, और न वो आने वाली ज़िंदगी के अंदर को कामयाबी की राह उस्तवार कर रहा है। तो इसके अलावा और खसारा मुकम्मल और क्या हो सकता है। इसलिए नखरे के साथ अल्लाह ने फरमाया कि इंसान मुकम्मल खसारे में है। सही इल्म नहीं है इंसान के पास, इंसान जानता नहीं मेरी मंजिल क्या है, मैं कहाँ से आया हूँ, मुझे करना क्या है, मेरी पोजिशन क्या है, कौन से काम मुझे करने चाहिए, किन चीज़ों में मेरी खुशी और मेरी हकीकी कामयाबी मुजमर है, आदमी इस बात को जानता नहीं है। इसलिए अपनी अकल से जो निज़ाम तराशता है, जो नज़रिए बनाता है, ज़िंदगी के जो उसूल और जड्डफ बनाता है, वो इंसान को हकीकी खुशी दे नहीं पाते, बख्श नहीं पाते। तो कुरान करीम ने इसकी पूरी तस्वीर खींची कि इंसान मुकम्मल घाटे में है, सारे के सारे लोग घाटे में हैं। वो कोई निज़ाम बना लें दुनिया में कामयाब नहीं हो सकते, वो ज़िंदगी गुजारने के उसूल बना लें कामयाब नहीं हो सकते, जिन मकासद को वो तराशते हैं खुशी के लिए, वो उनको खुशी दे नहीं सकते, उससे उनके मन का सुकून मिल नहीं सकता, उससे उनके होंठों पे मुस्कुराहट आ नहीं सकती, जो इंसान ने अपने लिए जीने का ढंग बनाया है। सब घाटे में हैं और इसके बाद होते हैं, और जो इससे पहले थे वो शुरू नहीं, वो कामयाबी का रास्ता नहीं है। अगर आप देखें तो ये वही इल्ला है जो ला इलाहा इल्लल्लाह में है। हमने पहले कहा ला इलाहा अल्लाह के सिवा जितने भी गैरुल्लाह हैं उनकी इताअत का रास्ता जितना भी था वो खुसर का और खसारे का रास्ता था, और इल्लल्लाह के बाद हमने जो कहा अल्लाह, अल्लाह का बताया हुआ रास्ता जो है वो कामयाबी का रास्ता है जो अल्लाह ताला बता रहा है। आगे इस इल्लाह के बाद यह टर्निंग पॉइंट है जहाँ से आपकी तरजीहात बदल जाती हैं, जहाँ से आपका सचेश्मा इल्म बदल जाता है, जिंदगी में आपका राहबर कौन हो ये बात बिल्कुल बदल जाती है, आप किन उसूलों को पसंद करेंगे ज़िंदगी गुजारने के लिए, इसका बिल्कुल तायुन बदल जाता है। इस इल्ला के बाद
तो ये इल्ला बहुत अहम है। चार चीज़ें अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है, इल्ला लदीन आमनू व आमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक व तवासौ बिस सब्र। इस इल्ला के बाद ये चार चीज़ें हैं, इल्ला लदीन आमनू, पहले ये क्या भी मान लाएं, कामयाबी का रास्ता ये है क्या भी मान लाएं, व आमिलुस सालिहात, आप अमाले सालिहा करें, व तवासौ बिल हक, आप हक की वसीयत करें, हक की तरफ दावत दें, व तवासौ बिस सब्र, आप एक दूसरे को इस्तिकामत पर जमने की तलकीन करें। ये चार चीज़ें, ये कामयाबी का नुस्खा। जैसे एक डॉक्टर आपको चार टेबलेट्स देता है किसी भी मर्ज़ के इलाज के लिए, और आपको वो चारों टेबलेट्स खाना पड़ती हैं, कोई एक टेबलेट आप खाएं तो आपको फ़ायदा नहीं होता। यूं ही अगर इंसान मुकम्मल खसारे से निकलना चाहता है तो उसको अल्लाह की बताई हुई ये चारों टेबलेट्स इस्तेमाल करना होंगी, वरना उसके लिए खसारे से निकलने का कोई रास्ता नहीं है। पहले ईमान, और ईमान के बाद अमल सालेह, और अमल सालेह के बाद तवासी बिलहक, और तवासी बिलहक के बाद तवासी बिसब्र। तो आज के दर्स में इन चारों पॉइंट्स की आपके सामने तशरीह करना है जो अल्लाह ताला ने हमें इंसान को खसारे से निकलने के लिए बताए हैं। तारीख से पूरे तारीख में जो खसारा इंसान का नजर आता है, हमारी इनफरादी जिंदगी में जो खसारा हमारे साथ लगा हुआ है, और तमाम इज्तिमाई निज़ामों का जो खसारा जिसने इंसान को धक्के दिए हैं और इंसान को जो है गुमराही के अंधेरों में भटकाया है, उससे निकलने के लिए खुदावंद कुदूस हमें जो राह बता रहा है उस पर हमें संजीदगी के साथ सोचना चाहिए कि वो क्या रास्ता है, वो क्या चीज़ है जो अल्लाह ताला बता रहा है। तो इसमें पहली चीज़ है ईमान। इल्ला लदीन आमनू, वो लोग घाटे में नहीं हैं जो ईमान लाए। ईमान क्या शय है, ईमान क्या चीज़ है? अल्लाह पर, उसके रसूल पर ईमान का मतलब यह है कि आप इल्म का वो हकीकी रास्ता तलाश कर लेते हैं जहाँ से आपको ज़िंदगी के हर सवाल का जवाब मिल सकता है। आप अपनी अक्ल से और अपने तजुर्बात से और अपने मुशाहदात से ज़िंदगी के हर सवाल का जवाब नहीं पा सकते। आप कौन हैं इस कायनात में, आपकी हैसियत क्या है, आप यहाँ क्यों आएँ, आपको किसने पैदा किया है, आपका खालिक और मालिक आपसे चाहता क्या है, कौन से उसूलों में आपकी कामयाबी मस्तूर है, किन उसूलों से आप कामयाब हो सकते हैं और कौन से उसूल आपको नाकाम करते हैं। यह इल्म सही, ये सही इल्म जो है आपको आपकी अक्ल नहीं दे सकती, क्योंकि अक्ल तो आपकी ज़िंदगी की इब्तदाई सवाल भी हल नहीं कर सकती। अक्ल तो आपको यह भी नहीं बता सकती कि ये कायनात की शुरुआत कैसे हुई, आप पैदा कैसे हुए, आप इस कायनात में आए कैसे। अक्ल तो इन सवालात के जवाब भी नहीं दे सकती, क्योंकि अक्ल हमारी अधूरी है। आखिरी ये कायनात शुरू हुई है तो अपने आप कैसे शुरू हो गई, कभी आप सोचे, अपने आप इस दुनिया में पहला जर्रा अगर पैदा हुआ तो किस तरह से पैदा हुआ, हम इस दुनिया में आए तो कैसे आए, जिंदगी की इब्तिदा कैसे हो गई। ये चलता फिरता जागता इंसान, ये शऊर रखने वाला, ये इंसान कहाँ से पैदा हो गया, ये देखता बोलता जिंदगी में, जिंदगी की हकीकत कहाँ से बिखर गई, ये फूल कहाँ से निकल आए, ये तरह तरह के चमन कहाँ से खिल गए। आप सोचने बैठ जाएं तो इन सवालों का जवाब आप पा नहीं सकते, आपकी अकल जवाब नहीं दे सकती इन सारी चीज़ों का। हमें जो अकल खुदावंद कुदूस ने दी है वो इतनी महदूद है कि वो सिर्फ चंद कदम हमें चलने का राह दिखा सकती है, लेकिन हमारे सामने जो है तमाम राह को रोशन नहीं कर सकती, पूरी ज़िंदगी के सवालात का जवाब नहीं दे सकती। ज़िंदगी में कामयाबी किन उसूलों में हमारे लिए है, हमारा माजी क्या है, हमारा हाल और हमारा मुस्तकबिल क्या है, इस पूरे पर रोशनी हमारी अकल नहीं डाल सकती, क्योंकि अकल नामुकम्मल है। तो अल्लाह पर ईमान का मतलब यह है कि वो जो अलीम और जो बसीर है, जो देखने वाला सुनने वाला और हकीकी माना में जानने वाला है, हमने उसका दामन पकड़ लिया। और रसूल का मतलब यह है कि रसूल ये वो वास्ता है जो अल्लाह से वो रोशनी लेकर हम तक पहुंचाता है। रसूल पर ईमान लाने का मतलब यह है कि रसूल ये वो वास्ता है जो अल्लाह पर ईमान लाने की रोशनी हमको बताता है, हम तक पहुंचाता है। खुदावंद कुद्दूस ने रसूल को कहा है आफ्ताब, सिराजम मुनीरा कहा अल्लाह तबार तआला ने। रसूल के लिए लफ्ज बोला गया सिराज मुनीर, रसूल खुदा अलैहिस्सलाम आफ्ताब है। आफ्ताब की खासियत क्या होती है, आफ्ताब रोशनी देता है, आफ्ताब राहें दिखाता है, आफ्ताब हरकत देता है, सौदों को हरकत में लाता है। आफ्ताब, सूरज जब निकलता है तो सौदों को भी खबर हो जाती है कि सुबह हो गई, और फिर सूरज गर्मी भी है, सूरज हरारत भी है, सूरज जिंदगी भी है, और सूरज बेदारी भी है, और फिर सूरज की रोशनी सब के लिए होती है। सूरज में खूबी है कि हर बीना और नाबीना सब के लिए होती है, हर खुश्क तर के लिए होती है, हर देहाती और शहरी के लिए होती है, और फिर सूरज के सारे पहलू यकसां तौर से मुकम्मल होते हैं। तो अल्लाह के रसूल सूरज है। सूरज का मतलब ये कि वो जिंदगी है, तवानाई है, हरारत है और ताकत है हमारे लिए। उसका इल्म जो है रोशनी है और हर एक के लिए है।
और ज़िंदगी एक मुकम्मल रोशनी है उसकी, और उसकी रोशनी में हम जिंदगी के सारे सवालों का जवाब पा सकते हैं। इंसान अपनी अक्ल से जानने की कोशिश करता भी है तो क्या मालूम कर पाता है। इस दुनिया में हम जो है जो चाहते जो जो कुछ जानना भी चाहते हैं तो हम क्या मालूम कर पाते हैं, कुछ भी नहीं। शायर ने कहा कि न इब्तिदा की खबर है न इंतहा मालूम, रहा ये वहम कि हम हैं सो ये भी क्या मालूम। और गालिब ने कहा है कि बस ये जाना कि कुछ नहीं जाना, ये भी एक उम्र में हुआ मालूम। बस ये जाना कि कुछ नहीं जाना, ये भी एक उम्र में हुआ मालूम। तो इंसान के इल्म की हकीकत तो सिर्फ ये है, अल्लाह पर ईमान और उसके रसूल पर ईमान का मतलब ये है कि इंसान इस बात को तस्लीम कर ले कि ज़िंदगी गुजारने के उसूल मैं उस सरचश्मे इल्म हकीकी से लूँगा जहाँ से मुझे धोखा नहीं हो सकता। मेरे तजुर्बात मुझको धोखा दे सकते हैं, मेरी आँखें मुझको धोखा दे देती हैं, मेरी अक्ल मेरे सामने सवालों का पूरा जवाब नहीं दे पाती। तारीख को मैंने एक बार आपसे अर्ज किया था कि तारीख भी हमारे सामने जो है तमाम एक रजमाराइयों की दास्तान पेश करती है। लोग कहते हैं तारीख अपने आप को दोहराती है, इसलिए दोहराती है कि लोग तारीख से न कोई सबक ले सकते हैं न लेते हैं, इसलिए वो बार बार अपने आप को दोहराया करती है, क्योंकि वो सब हिमाकतों का रजिस्टर है। जैसे मैंने आपसे एक बार अर्ज किया था, तारीख इस्लाम इसमें शामिल नहीं है। जैसे मेरे एक मौजूद दोस्त मुझसे पूछ रहे थे कि क्या आप तारीख इस्लाम को इसमें शामिल कर रहे हैं, इसलिए कि तारीख इस्लाम तो उन जवान मर्दों की तारीख है जिन्होंने आमनू पर उनको पहले ही तस्लीम कर लिया है। मैं तो आमनू की तशरीह कर रहा हूँ अभी, जो अल्लाह पर उसके रसूल पर ईमान लाए हैं और जिन्होंने अपना सफर अल्लाह पर उसके रसूल पर ईमान की रोशनी में तय किया है, उन्होंने जो तारीख बनाई है वो तो हमारी आंखों का सुरमा है, हम उस तारीख की बात नहीं कर रहे। लेकिन ईमान ईमान बिल्लाह और ईमान बिल रसूल से अलग होकर जो तारीख दुनिया में हमको मिलती है वो हमें कोई रोशनी नहीं दे सकती। ना हमारी इल्मी इक्तिशाफात हमें तमाम सवालों का जवाब दे सकते हैं, ना हमारी अक्ल और ना हमारी ख्वाहिश। जी की ख्वाहिश तो मैंने जाने कहाँ कहाँ भटकाएगी, न जाने कहाँ कहाँ ले जाएगी। हमारे सवालों का सही जवाब सिर्फ वो अल्लाह दे सकता है जिसने हमको बनाया है, वही हमको जानता है, वही हमारी नफ्सियात से वाकिफ़ है। उसने हमें माँ के पेट में तीन अंधेरों के अंदर बनाया है। हम क्या चाहते हैं, किस चीज़ में हमारी भलाई है, किस चीज़ में हमारी खूबी है, हमारा माजी क्या था, हमारा मुस्तकबिल क्या है, इस सब के बारे में सिर्फ अल्लाह की रहनुमाई और हिदायत जो उसके रसूल के वास्ते से हमको मिल सकती है। तो ईमान ये पहली बुनियाद है जो इंसान को कामयाबी की राह के ऊपर खड़ा करती है ले जाकर। ईमान बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान और उसके रसूल के ऊपर ईमान। और ये ईमान जितना भी आपका वसी होगा इतना ही आपकी कामयाबी की बुनियाद वसी होगी। जाहिर है कि इसी ईमान पर जब आपको जिंदगी की इमारत उठानी है तो इमारत बुनियाद आप जितनी वसी बनाएंगे उस पर उठने वाली इमारत भी उतनी वसी होगी। अगर इस ईमान को आपने सिर्फ रखा पूजा पाठ तक कि अल्लाह पूजने के लायक है, तो आप सिर्फ पूजने तक ही ज़िंदगी की इमारत उठाएंगे और बाकी इमारतें आप दूसरों की बुनियादों पर उठाएंगे। लेकिन ईमान की बुनियाद को अगर आप वसी करेंगे कि अल्लाह मेरा सिर्फ माबूद नहीं है बल्कि वो मेरा हाकिम और मेरा आका भी है और ज़िंदगी में मेरा रहनुमा भी है, तो अब ये बुनियाद वसी हो जाएगी और ज़िंदगी की इमारत भी इसी एतबार से ईमान की बुनियाद पर वसी होती चली जाएगी। जितना आपका ईमान वसी होगा उतना ही आपकी इसके ऊपर बनने वाली इमारत भी वसी होगी। तो ईमान बिल्लाह रसूल का मतलब यह है कि अल्लाह और रसूल पर ईमान को आप इस यकीन के साथ अपनाएं कि जिंदगी के तमाम उसूल मुझे उन्हीं से लेने हैं और हक सिर्फ वो है जो वो कहते हैं। खुदावंद कुद्दूस ने रसूल पर ईमान की शर्त लगाई कि फला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमू फी मा शजरा बैनहुम। इस आयत का तशरीह आप पिछले दर्स में सुन रहे थे। कसम खुदा की ये लोग उस वक्त तक मुसलमान नहीं हो सकते ऐ रसूल जब तक जिंदगी के हर मामले में तुम्हारे फैसले को कबूल न कर लें। तो अल्लाह के रसूल पर ईमान लाने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आप मोहम्मद रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ लें, बल्कि इसका मतलब ये है कि ज़िंदगी के तमाम मामलात में वो रहनुमाई और वो हिदायत जो अल्लाह के रसूल देते हैं जब तक आप उसको तस्लीम नहीं कर लेते, चाहे वो तमद्दुन है या सियासत है या मईशत है या माशरत है, तब तक ईमान बिल्लाह और बिल रसूल के तकाजे पूरे नहीं हो सकते और उसको ईमान नहीं कहा जा सकता। वो ईमान नहीं है। ईमान कलमा पढ़ लेने का नाम नहीं है। ईमान ज़बान से कह देने का नाम नहीं है। ईमान जो है कोई वर्बल इंफॉर्मेशन नहीं है कि ज़बान से कह दिया बात हो गई, बल्कि ये एक कल्बी एकान है, ये एक यानी एक क्या कार्डियल फेद दिल के अंदर बैठा हुआ एक यकीन है। और जब ये यकीन होता है तो यकीनन इस बीज से कोई पेड़ भी फूटना चाहिए। जब एक बीज है दिल में तो उस बीज से कोई पेड़ फूटना चाहिए। जब किसी बात का यकीन हमको होता है तो वो यकीन हमारे अमाल की शक्ल में जाहिर होता है।
वो यकीन हमारी जिंदगी में जाहिर होता है। अगर हमें यकीन है, जहर का यकीन हमें अगर है कि ये जहर है तो हम कभी उसको पिएंगे नहीं। आग का यकीन है कि आग हमें जलाती है तो आग में हम हाथ डालेंगे नहीं। यकीन मैंने आपसे अर्ज किया था एक बार कभी, यकीन तो एक बहुत बड़ी चीज है। अगर गुमान भी हो जाए किसी चीज का तो आप उस गुमान पर भी अमल पैरा होते हैं। अगर कोई आपसे कह दे कि इस जगह इस हाल के ऊपर बाहर से एक शरपसंदों का गिरोह हमला करने वाला है तो आप सिर्फ इस गुमान पर उठ के चले जाएंगे यहां से, हालांकि ये कोई यकीन नहीं कि ऐसा होने वाला है। यहां इस हाल में कोई सांप टहल रहा है अगर कोई आपसे कह दे तो सिर्फ इस बात पर आप खड़े हो जाएंगे, हालांकि अभी आपने आंख से देखा नहीं है। गुमान हमारे अमाल पर असरअंदाज होता है। यकीन तो एक बहुत बड़ी चीज है, ईमान तो एक बहुत बड़ी ताकत है। जब ईमान किसी शय पर पैदा हो जाए तो अमाल की शक्ल में तो जरूर जाहिर होगा। बर्फ रखें हम और ठंडक ना फैले, आग जलाएं हम और हरारत ना फैले, ये मुमकिन नहीं है। तो बीज बोए हम दरख्त ना निकले, इसलिए कुरान करीम ने कहा इल्लल्लज़ीन आमनु वअमिलुस सालिहात। जब ईमान तुम्हारे दिल में आया है तो अमल सालेह का दरख्त उसमें से फूटना चाहिए, उसमें से फूटना चाहिए। एक बीज जब दिल में तुमने बोया तो उसके नतीजे में अमल सालेह आने चाहिए, और अगर नहीं आते तो साफ मतलब ये कि ईमान का बीज अभी बोया नहीं तुमने, बोया नहीं तो अमल सालेह आए नहीं। कुरान करीम धीरे धीरे अपनी बात को आगे बढ़ा रहा है, स्टेज बाय स्टेज आपको समझा रहा है, और जिस मंजिल तक पहुंचाना चाहता है उस मंजिल तक आपको पहुंचाएगा। इल्लज़ीन आमनू, कि ईमान आप अपने अंदर पैदा करें, और ईमान जब पैदा होगा तो ईमान आपकी पूरी जिंदगी बन जाएगा, पूरी जिंदगी को ओढ़ लेगा। सर्दी में मैं लिहाफ ओढ़ लेता हूं, मैं अपना कोई हाथ उससे निकलने नहीं देता, पैर निकलने नहीं देता, उसको पूरी तरह ओढ़ लेता हूं मैं। कोई गोशा मेरे जिस्म का बाहर न रहने पाए इस लिहाफ से, ये मेरी कोशिश होती है। ईमान को अगर मैं ओढ़ लूं तो मेरी जिंदगी का कोई गोशा उससे क्यों निकलने पाएगा, और मैं क्यों निकलने दूंगा उसमें से, पूरी जिंदगी को ओढ़ लूंगा मैं उसमें। क्या मेरे इंफरादी ताल्लुकात, क्या मेरे इज्तिमाई ताल्लुकात, क्या मेरी मईशत, क्या मेरी माशरत, क्या मेरी जिंदगी के उसूल, क्या मेरी शादी ब्याह, सब कुछ के ऊपर मैं ईमान को ओढ़ लूंगा अगर वाकई ईमान मेरे अंदर आ गया है। तो ईमान बिल्लाह और ईमान बिर रसूल के बाद अमल सालेह, कुरान करीम कह रहा है कि अमल सालेह जो है वो आपके अंदर लाजमी तौर से पैदा होना चाहिए। अब कुरान करीम की अगर आप अरबी को आप जानते हैं तो आप इस बात को, बल्कि उर्दू में भी लफ्ज आप समझ सकते हैं कि कुरान करीम अमल कह रहा है, फेल नहीं कह रहा है, अमल कह रहा है, अमल फेल नहीं कह रहा है, और असालिहात कह रहा है, खैर नहीं कह रहा है। खैर भी कहते हैं अच्छे को, और फेल भी कहते हैं काम को, फेल खैर भी कहा जा सकता था, लेकिन कुरान करीम ने इन दोनों लफ्ज को अवॉइड करके कहा है अमल और सालिहात। फेल में और अमल में फर्क है। फेल तो एक काम के करने को कहते हैं, लेकिन अमल एक काम को मुनज्जम अंदाज में करने को कहते हैं। एक काम को मुनज्जम अंदाज में किया जाए, एक बार होके न रह जाए, ये मैंने किया है और इस पर काम हो रहा है, इन दोनों बातों में फर्क होता है। इस सड़क पर काम हो रहा है, इस बिल्डिंग पर काम हो रहा है, इस प्रोजेक्ट पर काम हो रहा है, तो कुरान करीम अमल का लफ्ज बोल रहा है, इस पर वर्क, ये हो गया एक बार में, ऐसा नहीं है, बल्कि एक मुनज्जम अमल। और असालिहात का लफ्ज बोल रहा है, सलाह के माने अरबी में आते हैं संवारने के, संवारने के। इस सालिहात के लफ्ज में कुरान करीम का यह दावा पोशीदा है कि कुरान करीम जिन उसूलों की दावत आपको देता है, तमद्दुन का संवार उन्हीं के ऊपर डिपेंड करता है। उसके बगैर तमद्दुन और समाज और मईशत और माशरत की इस्लाह हो नहीं सकती। वो सालिहात का लफ्ज इसलिए बोल रहा है, खैर का लफ्ज नहीं बोल रहा है। ये खाली नेकी का काम नहीं है, खाली भलाई का काम नहीं है, बल्कि ये भी कि तुम्हारी सलाह व फलाह इसके ऊपर डिपेंड है, जिंदगी की और आखिरत की, इसलिए सालिहात का लफ्ज कुरान करीम ने बोला। तो फेल के लफ्ज को अवॉइड करके अमल का लफ्ज बोला, और सालिह और खैर के लफ्ज को अवॉइड करके सालिहात का लफ्ज बोला कुरान करीम इस बात को समझाने के लिए कि ईमान के नतीजे में जो जिंदगी आती है, अल्लाह पर उसके रसूल पर ईमान के नतीजे में जो जिंदगी आती है, वो जिंदगी यहाँ की जिंदगी को भी सलाह और फलाह से दो चार करती है, यहाँ भी आपको कामयाब करती है। ये खुसर की जिंदगी नहीं होती, बल्कि ये कामयाबी की जिंदगी होती है। वाबिल सालिहात। अब इसके बाद आता है तवासी, तवासी का लफ्ज, तवासौ बिल हक। आप अगर एक हकीकत पर ईमान लाए हैं और एक बीज आपने दिल में बोया है, तो यह मुमकिन नहीं है कि आप सिर्फ ईमान पर मेहनत करते रहें और आगे की मंजिलों में कदम ना बढ़ाएं। यह मुमकिन नहीं है। मैंने आपसे अर्ज किया था, एक डॉक्टर ने अगर आपको चार टेबलेट्स दी हैं तो आप खाली एक टेबलेट खाकर मुतमईन नहीं हो सकते हैं कि ईमान पर काम हो तो रहा है, बस काफी है। इसको जो है वक्त में नहीं आना चाहिए, इसको नजर नहीं आना चाहिए। इस्लाम आपको इसकी इजाजत नहीं देता है, बल्कि इस्लाम ने कहा कि जो चीज आपके दिल में थी उस दिल को आपके जिस्म पर आना चाहिए। इल्लज़ीन आमनु, जो दिल में थी वामिलुस सालिहात, उसको आपके जिस्म पर आना चाहिए। जो मैंने दिल में रखा है ईमान,
वो मेरे पूरे जिंदगी में जाहिर होना चाहिए, और जो मेरी जिंदगी में जाहिर हो रहा है वो पूरे समाज में जाहिर होना चाहिए। व तवासव बिल हक, जिस चीज को मैंने माना है उसे सारे समाज को मानना चाहिए। जिस चीज में मैं अपनी कामयाबी समझता हूं उस चीज में सारे समाज की कामयाबी अगर है, तो मैं पहले ईमान लाऊं आमनू, और उसके बाद उस ईमान को अपनी जिंदगी में लाऊं आमिलु सालिहात, और उसके बाद उस जिंदगी को पूरे समाज में लाऊं व तवासव बिल हक, उसको पूरे समाज में लाऊं। ये है स्टेज बाय स्टेज कुरान करीम जो आपको पहुंचाना चाहता है कि वो लाजमी दौर से आपका अमल साले दावत के अमल में बदल जाना चाहिए। हदीस जिब्रील है, हुजूर अकदस अलैहि सलाम इरशाद फरमाते हैं कि हुजूर अल्लाह तबारक ताला ने हजरत जिब्रील को हुक्म दिया कि फलां बस्ती को जाके पलट दो। ये हुक्म दिया जिब्रील नसी के बारी ताला, उस बस्ती में तेरा एक ऐसा बंदा रहता है जिसकी पेशानी कभी तेरी नाफरमानी से आलूदा नहीं हुई, हमेशा सजदा रेज रहा, हमेशा तस्बीह और आदो वज़ाइफ में मशगूल रहा, हमेशा दुआएं मांगता रहा मगफिरत की, हमेशा पेशानी तेरे आगे सजदे में रखी रही। ऐसे बरगुजीदा बंदे बनके होते हुए भी क्या मैं उस बस्ती को पलट दूं? सही हदीस है बिल्कुल हुजूर अकदस अलैहि तस्लीम की, आदो वज़ाइफ में मशगूल रहा, हमेशा दुआएं मांगता रहा मगफिरत की, हमेशा पेशानी तेरे आगे सजदे में रखी रही। ऐसे बरगुजीदा बंदे बनके होते हुए भी क्या मैं उस बस्ती को पलट दूं? सही हदीस है बिल्कुल हुजूर अकदस अलैहि तस्लीम की। अल्लाह ताला ने शायद फरमाया कि हाँ जिब्रील पलट दो उस बस्ती को, इसलिए कि उस बरगुजीदा बंदे के सामने उसकी चारों तरफ लोग जुल्मत में और शिर्क और कुफर और की लहात की दहरियत की जो है हवाओं में जीते रहे, गुनाह की दलदल में फंसते रहे, और उसको जरा भी गैरत नहीं आई कि मेरी कायनात में उसको सिर्फ मेरे आगे सजदा करने की फिक्र थी, उसको सिर्फ अपनी जन्नत बनाने की फिक्र थी और दूसरे जहन्नम में चले जाएं, इसको वो बर्दाश्त करता रहा। तो हाँ ए जिब्रील उस बस्ती को पलट दो, इसलिए कि दुनिया बनाने में लगा रहा और उसके चारों तरफ लोग जो है बंदगाने खुदा भटकते रहे, अपनी आकिबत को ख़राब करते रहे और दुनिया में भी जो है अपना अंजाम बर्बाद करते रहे, उसको ज़रा गैरत नहीं आई, तो ए जिब्रील पलट दो तुम उस बस्ती को। कुरान करीम उस इंसान को जो सिर्फ अपनी नजात की फ़िक्र में है और बंदगाने खुदा की फ़िक्र नहीं कर रहा, ये मानता है कि हकीकी अमल साले उसमें पैदा ही नहीं हुआ। वो आदमी जो दावत हक के जज्बे सरशार नहीं, हकीकत में उसका अमल साले नहीं। इसका साफ मतलब ये है, क्योंकि लाजमी नतीजा ये है कि ईमान के नतीजे में जब अमल साले पैदा होता है तो अमल साले के नतीजे में दावत हक को पैदा होना चाहिए। जब कुरान स्टेज बाई स्टेज तरतीब दे रहा है तो ईमान के नतीजे में अमल और अमल के नतीजे में तवासी बिल हक। अगर किसी के दिल में यह अरमान नहीं कि मैं दुनिया को हक के रास्ते पर लाऊँ, किसी के दिल में अगर ये अरमान नहीं कि अल्लाह और रसूल का ईमान मुझसे जिस बात का तकाजा करता है, जिन उसूलों पर, उसको मैं सारी दुनिया में गालिब करूं और नाफिज करूं और दुनिया के सारे लोगों को उसके कदमों में झुका दूं, तो हकीकत में न उसके दिल में ईमान सच्चा था और न ज़िंदगी में जो अमल का मुजाहरा नज़र आ रहा था वो सच्चा था, बल्कि वो भी सिर्फ एक ड्रामा था, वो सिर्फ एक ड्रामा था। क्योंकि जब कुरान करीम एक दूसरे को डिपेंड कर रहा है एक चीज़ के ऊपर, आप ईमान पर तो कर रहे हैं मेहनत और ईमान के नतीजे में जो अमल बरामद हो रहा है वो अमल आपको नबरदाजमा होने पर मजबूर नहीं करता बातिल से, उस समाज से सोसाइटी जिसमें आप रहते हैं और दावत हक के लिए आपको आमदा पेकार नहीं करता, तो वो कैसा दावत है, वो कैसा अमल बिसाले है, वो कैसा ईमान है जो आपको सिर्फ अपनी जन्नत बनाने पर उकसा रहा है लेकिन दूसरों को जहन्नम से खींचते पर नहीं उकसा रहा। कुरान करीम ने यहाँ पर जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है वो लफ्ज़ तवासी है, इसको आप तवज्जो से देखें। दो बातें गौर करें, एक तो ये कि यहाँ जमा का सिवा कुरान करीम ने बोला है कि आपको ये काम दावत का जो करना है ये इज्तिमाई शक्ल में करना है, एक काफिले हक बना के करना है, एक मुनज़्ज़म टीम बना के करना है, आपको जमात के साथ करना है। तवासव जमा का सीगा है, अकेले अकेले नहीं करना है। आप एक काफिले हक बनाएं बातिल के खिलाफ ताकि आपको तन्हाई का एहसास ना हो उसके खिलाफ, उसकी ताकतों के खिलाफ। आप एक मुस्बत काम भी करें जिस तमद्दुन की तामीर में आपका हिस्सा ना हो, जिस समाज को आपने बनाया ना हो, जिसको जिस समाज को आपकी ताकत का एहसास ना हो, आपकी जमीयत का एहसास ना हो, वो आपको कभी कुछ दे नहीं सकता। और अगर देगा भी तो अपने शराइत नामे पर दस्तखत करा के देगा, वो पहले अपनी शर्तों पर साइन करा लेगा फिर आपको देगा जो कुछ भी देगा। आप इस दुनिया में अगर किसी से कुछ हासिल कर सकते हैं और दुनिया में अगर इज्जत की जिंदगी जी सकते हैं और दुनिया में अगर खुसरान से नजात पा सकते हैं तो सिर्फ उस वक्त जबकि वो समाज जो आपने बनाया है आपको भीख में न मिला हो बल्कि आपने अपने हाथ से बनाया हो।
और ये कि उस समाज को उस माशरे को आपकी ताकत का एहसास हो, इसलिए कुरान करीम तवासव जमा का सीगा बोल रहा है, यानी आप एक एक ईंट नहीं रखेंगे बल्कि आप एक दीवार बनाएंगे, आप एक मुनज्जम जमीयत बनेंगे, आप एक काफिले हक की शक्ल में मुरतब होंगे। इस काम के लिए तवासव कहा, एक आदमी को हुक्म नहीं दिया। और इसके साथ कुरान करीम ने बाब मुफ़ालत का इस्तेमाल किया है। तवासी जो है, जो अरबी लोग जो जानते हैं वो जानते हैं कि अरबी के अंदर बाब तफाउल और मुफ़ालत जो है वो मुकाबले के माना में इस्तेमाल होता है। तफाउल और मुफ़ालत में तकाबुल और मुकाबले के माना होते हैं। मिसाल के मुसारात, एक दूसरे को पछाड़ना, मुकातलत, एक दूसरे को कत्ल करना, और मुवाजहत या मुकाबला, एक दूसरे के सामने आना। तो ये उस बाब से बोला अल्लाह ताला ने तवासी का लफ्ज़, जिसका मतलब ये है कि यहाँ सिर्फ ये नहीं है कि आप दूसरों को समझाएं और दूसरों को दावत दें, बल्कि एक अमल ऐसा है कि जो मुकाबले का अमल है। यहां पर एक मुकाबला का ये एक मनफी अमल भी है, और ये एक दूसरे को मजबूत करने का अमल भी है कि आप मुझको नसीहत करें और मैं आपको नसीहत करूं, ताकि हमारे दरमियान एक काफिला होने का एहसास पैदा हो, हम बाजू से बाजू जोड़कर खड़े हो सकें, हम अपनाइयत का एहसास कर सकें, हम एक मुनज्जम कौम होने का एहसास कर सकें। तो ये चीज अल्लाह ताला ने यहां बोली कि तवासी का लफ्ज बोला है कि अगर आप दुनिया को एक जमात बन के नहीं आएंगे, और दुनिया की रहनुमाई अगर आप नहीं करेंगे एक जमात की शक्ल में, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, अगर आप दुनिया को उसूल नहीं देंगे तो दुनिया फिर आपको अपने उसूल देगी, और अगर आप दुनिया को चलने के लिए ट्रैक नहीं देंगे तो फिर दुनिया की बनाई हुई ट्रैक पर आपको चलना पड़ेगा, उसकी बनाई हुई ट्रैक पर, क्योंकि जिंदगी में रहना है तो चलना है, और चलना है तो या अपने उसूल पे चलना है या गैरों के उसूल पे चलना है। जब तुम दुनिया को अपने उसूल नहीं दोगे तो दुनिया तुमको अपने उसूल देगी, और लाजमी तौर से तुम्हें फिर उन उसूलों पर चलना होगा। तो इसके लिए कि जब दुनिया में बादल खुद मुनज्जम है, और आप जानते हैं कि वो कोई ऑडियंस नहीं है जो आपकी बात सुन रहे हैं, सिर्फ यहां पर कुफ्र वाले नाम और बातिल वाले जो है सिर्फ सामीन नहीं है कि जहां हम उनको पैगाम दें और वो सुन लें बस, बल्कि उनके पास अपने प्रोग्राम भी हैं। वो ऑडियंस नहीं, वो अपनी बात हमको सुनाना चाहते हैं। अगर हमारे पास एक स्कीम है तो उनके पास भी एक स्कीम है निज़ाम हक को उलटने की। अगर हम एक निज़ाम कर अपने सामने खाका रखते हैं तो एक खाका वो भी रखते हैं, और अगर हम अपने हक के लिए नबर्द आजमा हैं तो वो अपने बातिल के लिए नबर्द आजमा हैं। इसलिए दुनिया में मुकाबला तो नागुजीर है, ये मुमकिन नहीं है कि हम कहे जाएँ और दूसरे सुने जाएँ, ये हो नहीं सकता है। जो लोग ये कहते हैं कि दावत के अंदर कोई मुकाबला नहीं है और दावत कोई मनफी काम नहीं है, दावत में मनफी काम का कोई तसव्वुर नहीं है, वो इस बात को नहीं समझते हैं कि दावत में मनफी काम तो लाजमी है। जब हम दूसरे को अल्लाह की तरफ बुलाएंगे तो दूसरे जो हमको बादल की तरफ बुला रहे हैं वो लाजमी तौर से हमारी राह रोकेंगे। ये कैसे मुमकिन है कि हम अपनी बात कहे जाएं और हमारी राह ना रोकें, तो मुमकिन ही नहीं है। कुरान करीम कह रहा है कि हम आपको हक की दावत देना है, तवासव बिल हक। आपको आब जमजम और गंगा जल की काकटेल नहीं बनाना है, आपको ब्रहना हक की दावत देना है। और जब आपको ब्रहना हक की दावत देना है दुनिया के सामने, तो जो बादल के अलम बरदार हैं वो इसको बर्दाश्त कर लेंगे? वो कैसे बर्दाश्त कर लेंगे? दुनिया में आप किसी से जरा सा भी हक दिलवाना चाहें किसी को, देखिए अरबी में हक के माना जो आते हैं बड़े वसीह होते हैं। हक सच्चाई को भी कहते हैं, हक ज़ाते बारी को भी कहते हैं, किसी का भी कोई हक इंसान में माना जा रहा हक होता है, आदमियों का इंसानों का हक होता है, कोई अखलाकी हक होता है किसी के ऊपर, कोई किसी का हक दबा लेता है, वह वाकई के मुताबिक जो बात होती है उसको भी हक कहते हैं। कुरान जब दावत हक की बात कर रहा है, जब वसीयत की बात कर रहा है हक के लिए, तो इसका मतलब यह है कि अल्लाह ताला जो कायनात की सबसे बड़ी सदाकत है, हक बात जो जालिम के सामने कही जाए, दुनिया में हक जो इंसान का या बंदे का या अल्लाह का किसी का भी दुनिया में मारा जाए, हर हक के लिए उठना और हर हक की तरफ दावत देना और हर हक के लिए मुनज्जम होना, यह तुम्हारा फर्ज है। तवासव बिल हक, तुम हक की दावत के लिए उठे हो। हक में शामिल है अल्लाह की जात भी, हक में शामिल है सिराते मुस्तकीम भी इस्लाम, हक में शामिल है बंदगाने खुदा के हक भी, जो जुल्म और जबर के निजामों में मारे जाते हैं। और जब हम दुनिया को अल्लाह का हक दिलाने के लिए, जब इंसानों को हक दिलाने के लिए, और जो हक मारे जा रहे हैं उन हक को वागुजार करने के लिए उठेंगे, तो ये कैसे मुमकिन है कि जो हक मारने वाले हैं वो आपकी राह ना रोकें? तसादम तो नागुजीर है। मिसाल मैंने आपको एक बार दी थी कि आप किसी से अगर यूं भी कहें कि इसके 10-5 रुपए जो तुम पर आ रहे हैं इसको दे दो, तो वो आपसे लड़ बैठेगा कि आपको क्या जरूरत पड़ी है, आप क्यों बोल रहे हैं बीच में। जहां आप इस पूरे निजाम को उलट कर एक नए निजाम उस्तवार करने की दावत देंगे, वहां ये कैसे मुमकिन है कि ठंडे पेट बैठ जाए लोग? लिहाजा ये तो लाजमी है कि कश्मकश तो नागुजीर है, कश्मकश तो होगी। कुरान करीम की आयात इस बात की शाहिद है कि यहां पर दुनिया में देखिए आपको नहीं से शुरू करना है बात, नहीं इनमें कर है इस्लाम का फर्ज,
अमर बिलारूफ के साथ साथ नहीं इल्म कर भी है, यानी पॉजिटिव वर्क के साथ नेगेटिव वर्क भी है, मनफी काम भी है। आपको अगर कोई इमारत बनानी है तो पहले आपको जो पुरानी इमारत है उसको ढाना ही तो पड़ेगा, डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा, तभी तो आप नई इमारत बना सकते हैं। ये कैसे मुमकिन है कि पुरानी इमारतें उस्तवार रहे, उन्हें आप छू रही, इससे हम कुछ कहेंगे नहीं और आप अपनी इमारत उठा लें? ये तो मुमकिन नहीं है। इसलिए कुरान करीम ने क्या कहा आपसे, आपका कलमा क्या है? ला इलाहा, दुनिया में नहीं है कोई माबूद इल्लल्लाह मगर अल्लाह। कुरान करीम अल्लाह कहलवाने से पहले आपसे ला इलाहा कहलवाना चाहता है। पहले ला इलाहा कहें आप, पहले इनकार करें तब इकरार करें, पहले नहीं कहें तब हां कहें, क्योंकि इस दुनिया में, इस कायनात में, इंकलाब की किसी भी दुनिया में नहीं की इज्जत हां से ज्यादा होती है। हां कहना कोई खास बात नहीं है, जो सब कह रहे हैं वो भी आपने कह दिया, लेकिन नहीं हिम्मत चाहता है कहने के लिए। नहीं इनकार का लफ्ज है, नहीं इंकलाब का बीज है, नहीं से तो पूरी इमारत उस्तवार होती है। इसलिए ला इलाहा से इस्लाम शुरू होता है। जो लोग कहते हैं कि इस्लाम की दावत सिर्फ पॉजिटिव है और नेगेटिव नहीं है, वो इस्लाम के कलमे को ही नहीं पहचानते हकीकत में, वो इस्लाम कलमे को नहीं पहचानते। हमें तो हकीकत में इसके लिए जब खुदावंद कुद्दूस ने कहा कि तवासी अपने आप मुनज्जम होना है, और जब अपने आप मुनज्जम होना है तो इसका सीधा मतलब यह है कि हमें दूसरों से कट जाना है, क्योंकि तंजीम के मुकाबले में हिज्रत का लफ्ज आता है, हर डेबिट के मुकाबले में डिपॉजिट होता है। जब हम जुड़ेंगे तो इसका मतलब दूसरों से कट जाएंगे, और जब ला इलाहा की बुनियाद पर काफिले हक बनेंगे तो इसका मतलब ये होगा कि दाई और मदू ये दो गिरोह बन जाएंगे, एक वो जो बुलाने वाले हैं, एक वो जिनको बुलाया जा रहा है, और जाहिर है कि ये दोनों एक नहीं हो सकते। मैं आपसे अर्ज करूं, मैं कोई नफरत की तालीम नहीं कर रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मदू गिरोह से हमको नफरत करना है। दाई और मदू हम मोहब्बत का रिश्ते ही से तो बुलाना चाहते हैं दूसरों को। जो इस्लाम मुझे अजीज है, जो हक मुझे अजीज है, जिस पर मैंने अपनी जिंदगी को ढाला है, जिस पर मैंने ईमान लाया है, उसको मैं अगर दूसरे तक पहुंचाना चाहता हूं तो यह नफरत का नहीं बल्कि मोहब्बत का रिश्ता है। इस्लाम मोहब्बत, मोहब्बत की छांव और मोहब्बत की बरसात, कोई नफरत, नफरत नहीं है, ये नफरत की तालीम नहीं है। लेकिन यह हकीकत है कि ऐसी शक्ल में जबकि हम एक काफिले हक हैं तो हम अपने एक अलग वजूद रखते हैं, अलग मुनज्जम होंगे हम उन लोगों के लिए जिनको हमें दावत देना है। आज कुछ लोग हैं, इसलिए ये बात मुझे कहने की जरूरत इसलिए पेश आई कि आजकल दावत का लफ्ज बहुत बोलते हैं लोग, हर आदमी बहुत नए नए बोल रहे हैं लोग दावत का लफ्ज, लोग बोल रहे हैं कि लोगों को दावत देना, जिसको देखो दुकान खोल रहा है दावत की आजकल। और दावत का तर्जुमा क्या करते हैं, गैर मुस्लिमों तक इस्लाम पहुंचाने का मतलब क्या लेते हैं? मोहब्बत भरी बातें करना, उनसे ताल्लुकात को बढ़ाना, इनफरादी हैसियत से बात करना, कोई मुनज्जम अमल नहीं है ये उनके नजदीक। कुरान करीम तवासी गलत बोल रहा है, बाबे मफालत से बोल रहा है, यानी एक अमल मुनज्जम अमल है ये। आप इस काम के लिए जब खड़े हों तो इनफरादी हैसियत से बात करना, कोई मुनज्जम अमल नहीं है ये उनके नजदीक। कुरान करीम तवासी गलत बोल रहा है, बाबे मफालत से बोल रहा है, यानी एक अमल मुनज्जम अमल है ये। आप इस काम के लिए जब खड़े हों तो आपको तन्हाई का एहसास ना हो, आप एक पूरी जमात हो, पूरी जमीयत हो, क्योंकि आपको टकराना भी है कल, क्योंकि आपको मुकाबला भी लेना है कल, इसलिए आपको काफिले हक बनना चाहिए। कुरान करीम साफ तौर से जमा का सीगा बोल रहा है और बाबे मफालत का इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन लोग कहते हैं कि इनफरादी दावत है। कुछ लोग, मैं ये कहने में कोई मजाक नहीं समझता, कि कुछ लोग जो आज तक मिल्ली मफादात की चादर ओढ़ करके गैरों से राह रस्म बढ़ाते रहे और पूछा कि आप क्यों कर रहे हैं ऐसा, तो कहते हैं कि इसमें मिल्लत का फायदा है। आज जब बेनकाब हो गए हैं तो दावत के लफ्ज की नई चादर उन्होंने ओढ़ लिए ताकि वो ताल्लुकात बने रहे, पहले वही पहले ताल्लुकात, वही नशत बरखास्त बने रहे। लेकिन इस्लाम के नजदीक जो है, इस लफ्ज की आड़ में जो लोग अपना पुराना रवैया और पुराने मफादात को बाकी रखना चाहते हैं और इसमें होशियारी के साथ कल्चरल रवाबित का मफहूम भी घोल रहे हैं, ये तो एक इज्तिमाही अमल है। मौजूदा दौर में मैंने आपसे एक बार अर्ज किया था कि मौजूदा दौर में दावत जो है, आज लोग कहते हैं कि आज जो है टकराने का जमाना नहीं है, जंग का जमाना नहीं है, किताल का जमाना नहीं है, और जिहाद उस माना में जंग के माना में नहीं हो सकती। मैं इसको तस्लीम करता हूं यकीनन कि आज हम तरबियत अफकार के जरिए, समझाने के जरिए लोगों को इस्लाम के करीब ला सकते हैं, अपनी निजी महफिलों में, ट्रेनों में, प्लेटफार्मों पर, बसों में, या अपनी तकरीबात में, सब में हम इस्लाम का नुक्ता नज़र पेश करके लोगों को ला सकते हैं। आजकल का ज़माना यही है, लिटरेचर के ज़रिए, वीडियो कैसेट्स के ज़रिए, ऑडियो के ज़रिए हम ला सकते हैं, एक मुनज़्ज़म अमल के ज़रिए। लेकिन एक काफिला बनकर
एक मुनज्जम अमल के जरिए। और जब ये मुनज्जम अमल है तो न सही जंग आज के दौर में तलवार की, लेकिन इस मरहले को कम से कम एजिटेशन और एहतजाज के मरहले तक तो जाना चाहिए, बातिल के खिलाफ आवाज इज्तिमाई तौर से उठाने के हक तक तो जाना चाहिए, जिसको आज डेमोक्रेटिक सिस्टम भी आपको अलाउ करता है। ये हक भी अगर आप इस्तेमाल ना करें और दावत खाली अपने रवाबित बढ़ने का नाम बन जाए तो माफ फरमाएं कि ये कोई गवर्नमेंट की मंजूर शुदा सांप्रदायिकता विरोधी समिति नहीं है, मान्यता प्राप्त। दावत का मतलब यह नहीं है कि कोई सेकुलर प्रचार किया जाए, कि कोई जो है ताल्लुकात बढ़ाने के लिए जो है सांप्रदायिकता विरोधी समिति बनाई जाए, कि सरकार से भी ग्रांट ली जाए और अल्लाह ताला से भी जो है सवाब वसूल कर लिया जाए, ऐसा कुछ नहीं है। दावत है तो फिर इस्लाम की और हक की बेअमेज दावत होनी चाहिए, और इसकी आड़ में सेकुलर लोगों से अपने लिए सर्टिफिकेट हासिल करना या मफादात हासिल करना या अपने लिए अमन पसंद होने का सर्टिफिकेट हासिल करना या अच्छे इंसान होने का और उसके बाद मकबूल आम बन जाना, मकबूल आम और खास बन जाना और ये कहने के हम दावत का अमल अंजाम दे रहे हैं, ये तो एक धोखा है, तो एक फ्रॉड है। इस्लाम की दावत का मतलब यह है कि आप इस्लाम को पेश करें, इस्लाम को पेश करें, इज्तिमाई तौर से पेश करें। नमाज पढ़ने की इजाजत अगर आपको कोई निजाम दे रहा है तो नमाज पढ़ने का इजाजत का मतलब यह नहीं है कि वो निजाम इस्लामी हो जाता है। मैंने आपको मिसाल दी थी कि हुजूर अकदस, आप खुद ये एक गौर करें कि अगर आज इस्लामी निजाम कायम हो जाए तो क्या किसी गैर मुस्लिम को वो मंदिर में जाने से रोकेगा? मान लीजिए हिंदुस्तान के अंदर इस्लामी निजाम कायम है तो किसी भी गैर मुस्लिम को मंदिर में जाने से, किसी ईसाई को चर्च में जाने से वो रोकेगा नहीं। घंटियां बजाने की इजाजत होगी, नाखूस बजाने की इजाजत होगी, गाय पूजने की भी इजाजत होगी, अपने जुलूस निकालने की भी इजाजत होगी, हर चीज होगी, लेकिन इसकी इजाजत से क्या वो इस्लामी निजाम बन जाएगा, क्या कुफर का निजाम बन जाएगा? अगर इस्लामी निजाम में मंदिरों में जाने की इजाजत हो तो क्या वो कुफर का निजाम बन जाएगा? तो अगर किसी निजाम में कुफर में मस्जिद में जाने की इजाजत हो तो वो इस्लाम का निजाम कैसे बन जाएगा और क्यों बन जाएगा? महज इस बात से नहीं बन जाएगा। अगर नमाज की इजाजत का सवाल होता तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि हुजूर अकदस अलैहिस्सलाम को खाने काबा में नमाज पढ़ने की इजाजत थी। ये जो वाकयात आप पढ़ते हैं कि हुजूर सजदे में थे तो ओजरी ला के रख दी आपकी आपके आपकी जो है कांधों के ऊपर, तो नमाज पढ़ रहे थे तभी तो ओजरी ला के रख दी, खाने काबा में नमाज पढ़ रहे थे तो खाने काबा में तो हुजूर अकदस नमाज अदा के फरमा रहे थे। तो नमाज पढ़ने तक की अगर बात होती और अगर लजाजत आमेज लहजे में इस्लाम की दावत पेश करने की बात होती, यही कि हुजूर आका मौला आप सब कुछ है, बस अल्लामियों को मान लीजिए यार और नमाज पढ़ लीजिए, अगर इतनी सी बात होती तो मैं यकीन से कहता हूं कि अबू जहल को भी इसके ऊपर कोई इतराज नहीं होता। हुजूर अकदस पर जो इतराज हुआ इसलिए कि आपकी दावत इज्तिमाई थी और आपकी दावत इनकलाब निजाम की दावत थी, उनकी सारी चौधराहटें खतरे में थी हुजूर की दावत के नतीजे में, वरना अल्लाह से उनकी कोई लड़ाई नहीं थी और अल्लाह के आगे नमाज पढ़ने की इजाजत देने को बखुशी तैयार होते। तलबिया तो वो भी पढ़ते थे, हुजूर से इतने नाराज क्यों थे? अगर आप हुजूर के काम को देखें तो हुजूर अकदस अलैहिस्सलाम का काम क्या है, वो कोई वेलफेयर कोई रिफाही काम नहीं है कि हुजूर जो है तालिबे इल्म को मुफ्त ट्यूशन दे रहे हो या फ्री जो है फीसें बांट रहे हो, फ्री डिस्पेंसरीज खोल रहे हो, ऐसा नहीं है। ना वो कोई माशी काम है कि हुजूर अकदस अलैहिस्सलाम ने जो है लोगों की माशी बहबूद के लिए काम किया हो, कि लोन बांट रहे हो, कर्जे बांट रहे हो या दुकानें खुलवा रहे हो लोगों की। हुजूर का काम कोई माशी काम भी नहीं है, हुजूर का काम सियासी काम भी नहीं है कि आप इलेक्शन जीतने की कोशिश कर रहे हो, लोगों को जो है कौमी असबियत भड़का के अरब अरब एक हो जाओ और आवाम के जज्बात अपने साथ करके और अपना लीडर बनना चाहते हो। आपका काम सियासी काम भी नहीं है, पॉलिटिकल काम भी नहीं है, आपका काम माशी काम भी नहीं है, आपका काम एक प्रीचिंग का वाइस का काम भी नहीं है कि वाज कहा और आगे को बढ़ गए, बस सच अच्छी अच्छी बातें सुनाई, सच बोलो झूठ मत बोलो, अखलाक से पेश आओ और कह के आगे बढ़ गए। ये आपका काम ना वाइस का काम है, ना सियासतदान का काम है, ये ना मईशत का काम है, ये ना रिफार्मर और कोई रिफार्मेशन का काम है, ना रिफाही काम है। अगर इस काम के लिए हुजूर के लिए आप कोई लफ्ज बोलना चाहें तो ये सिर्फ इनकलाब का काम है, मुकम्मल इनकलाब, एकदम अल्लाह की इताअत में लाना, बंदों की गुलामी से निकालकर सारी इंसानियत को और पूरे निज़ाम को खुदा की गुलामी में लाना। इस एक लफ्ज के जरिए आप हुजूर के काम का तारुफ कर सकते हैं, इसके सिवा कोई लफ्ज नहीं बोल सकते आप हुजूर अकदस के काम के लिए। तो असल बुनियाद इख्तलाफ की ये होता है, ये होती है, लेकिन हमने चूंकि इस इज्तिमाई मिशन को छोड़ दिया, इस्लाम को उठाना, इस्लाम के बारे में एहसास बरतरी पैदा होना हमारे अंदर,
महाजाल आली को फिर दीनी मिनहरज, हमारा दीन किसी से कम तर नहीं है, हम खुद एक निज़ाम हयात रखते हैं, हम हर सवाल का जवाब दे सकते हैं इल्म सही की रोशनी में, क्योंकि हमारा इल्म अल्लाह की तरफ से अता फरमूदा है, क्योंकि हम ईमान ईमान बिल्लाह बिर रसूल रखते हैं, हमारा रसूल ज़िंदगी का सूरज है, वो रोशनी है, हरारत है, हयात है, उसकी रोशनी तमाम इंसानियत के लिए है, हर खुश उतर के लिए, हर बीना और नाबीना के लिए है, हमें कोई एहसास से कमतरी नहीं, किसी के आगे सर झुकाने की हमें जरूरत नहीं, किसी से भीख का उजाला मांगने की हमें जरूरत नहीं, अगर ये ईमान हमारे दिल में होता और इज्तिमाई मिशन, तो आज हमारी सूरत हाल दूसरी होती, लेकिन चूंकि हमने इसको छोड़ दिया, इस मिशन को जानते बूझते, लिहाजा हमें अब यह कहने की जरूरत पेश आई कि इस्लाम सांप्रदायिकता विरोध का नाम है, कि इस्लाम प्यार मोहब्बत का नाम है, कि इस्लाम जमहूरियत का नाम है, कि फलां का नाम है, इस इज्तिमाई मिशन को हमने छोड़ दिया, खला भरने के लिए छोटी छोटी चीजों को अहमियत दी, अब कुछ तो करें, जब काम नहीं कर रहे हैं तो कुछ तो करें, तो अब पजामे कुर्ते के नाप पे उतर आए हम, छोटी चीजों को अहमियत दी हमने, क्या पजामा आपके कहां तक है दिखाइए, कुर्ता कितना नीचा है दिखाइए, चेहरा कितना है कैसा दिखाइए, अब इन चीजों पे खुद छोटी चीजों पर हम इसलिए उतर आए, इसलिए कि अगर हम कुछ भी ना करें तो सवाल पैदा होता है, खला तो भरा जाएगा किसी चीज से, मैं नहीं कहता कि ये सारी चीज हुजूर की सुन्नत में शामिल नहीं है, क्या पजामा कैसा हो कुर्ता कैसा हो इसमें हुजूर की जिंदगी में कोई रहनुमाई नहीं है, मैं ये नहीं कहता, चेहरा कैसा हो हुजूर की जिंदगी में रहनुमाई नहीं, मैं ये नहीं कहता, जब हुजूर एक सूरज है और एक हिदायत कामिल है तो सब कुछ मौजूद है आपकी जिंदगी में, मैं ये मानता हूं, लेकिन ये कि हुजूर की सुन्नतों में से छोटी छोटी सुन्नतों को उठाना, जो आपकी इनफरादी सुन्नतें हैं और जो इज्तिमाई सुन्नत है उसको नजरअंदाज कर देना, तिल के पीछे पहाड़ को छुपाने की कोशिश नहीं तो और क्या है, एक तिल के पीछे जो बड़ा काम आपने फरामोश किया है उसको बहाना ढूंढने के लिए छोटे छोटे सवाल इसलिए खड़े किए जाते हैं ताकि कोई आपसे ये ना पूछ सके कि आप हुजूर वाला वो काम क्यों नहीं कर रहे, इससे पहले हम ही सवाल ना कर दें कि आपका पजामा कहां तक है जरा ये तो देख लीजिए, ये सवाल पहले कर देना है ताकि कोई हमसे पलट के ये ना कर सके कि आप ए वारिसान उलूम नबुव्वत आपका जो मनसब बनता था आप वो क्यों नहीं कर रहे, उन्होंने इससे पहले कि कोई उनसे ये सवाल करे 10 सवाल और छोटे छोटे खड़े कर दिए हैं इसी सवाल को अवॉइड करने के लिए जो हुजूर अक्दस का काम है, तो दावत जो है वो कहते हैं कि साहब आप इनफरादी अमल को बना लीजिए, ये एक बहुत बड़ी दावत है, यकीनन मैं मानता हूं इनफरादी अमल जो है अमल की शहादत अल्फाज से भी बुलंद होती है, अल्फाज से ज्यादा आवाज होती है, उसकी असरअंदाज होता है दूसरे के ऊपर असरअंदाज होती है, लेकिन आप जब दुनिया के सामने दावत लेकर जाएं अपने अमल से और अपने अल्फाज से और अपने कौल से अपने फेल से, तो मेरा इशरार यह है कि वो असल इस्लाम की दावत होना चाहिए, हक की, भीड़ की आवाज़ नहीं, जो सारी भीड़ कह रही है वो आप भी कहने लगे, दुनिया कह रही है इंसानियत से प्यार करना चाहिए आप भी कहने लगे भाई प्यार करना चाहिए, दुनिया बोल रही है सच बोलना चाहिए आप भी कहने लगे सच बोलना चाहिए, दुनिया कह रही है शांति रहनी चाहिए आप भी कह रहे हैं शांति रहना चाहिए, इस भीड़ की आवाज में पता कहां चल रहा है कि इस्लाम की आवाज कौन सी है, ये तो हर आवाज में आवाज मिला रहे हैं आप, हर चलता हुआ लफ्ज हर चलता हुआ नजरिया वही आपके स्टेजों से दावत के नाम पे बोला जा रहा है, वही बात एक मुसलमान दाई इस्लाम भी कह रहा है, वही हिंदू धर्म का एक प्रचारक भी कह रहा है, वही ईसाइयों का एक मिशनरी भी कह रहा है, और सब अपने आप को दाई कह रहे हैं और एक ही बात कह रहे हैं, तो ये तो खो गई आपकी दावत, इस्लाम की दावत तो आमनू से शुरू होती है, अल्लाह पर उसके रसूल पर ईमान नहीं तो आगे सब बकवास है, जब तुम्हारी बुनियाद ही उस्तवार नहीं है तो सब फजूल है, ईमान इस्लाम दुनिया का वाहिद मजहब है जो कर्म को नहीं बल्कि अकीदे को अहमियत सबसे पहले दे रहा है, याद रखें, लोग अमल के फजाइल तो बयान बहुत करते हैं फजाइल अमल, लेकिन फजाइल अकीदा कोई बयान नहीं करता है, लेकिन इस्लाम दुनिया का वाहिद दीन है जो अमल को दूसरी पोजिशन में रखता है और पहली अहमियत अकीदे और सोच और फिक्र को देता है, आप सोचते किस तरह हैं, आपका नजरिया क्या है, आपका अकीदा क्या है, आखिर हम जानते नहीं है कि अगर किसी आदमी का अल्लाह पर ईमान ना हो उसके रसूल पर ईमान ना हो तो कितने भी कुएं खुदवा लें और कितनी भी सराएं बनवा लें कोई अहमियत नहीं अल्लाह की नज़र में, जिसका साफ मतलब यह है कि इस्लाम की नज़र में कर्म नहीं बल्कि उसकी नजर में सोच की अहमियत ज्यादा है कि आप सोचते किस तरह हैं, आपका फेद क्या है, इसकी अहमियत ज्यादा है इस्लाम की नजर में, कर्म और मजाहिब में चलता है, बस हिंदू धर्म में कर्म की अहमियत ज्यादा है, हमारे यहां कर्म की अहमियत सेकेंडरी है, पहले यह कि आप मोहम्मद सल्लम अल्लाह के मैसेंजर हैं और उसका पैगाम लेकर दुनिया में आए हैं, यह आप चीख चीख कर कह रहे हैं, मीनार के ऊपर खड़े होकर कह रहे हैं, छत पे मस्जिद की खड़े होकर कह रहे हैं, अभी ईद उल अज़हा आपने मनाई है, अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह हुक्म है कि जोर जोर से कहते हुए आइए, एक रास्ते से आइए दूसरे रास्ते से जाइए ताकि सारे शहर के दरो दीवार गूंज जाएं आपके शोर से, आपकी दावत के शोर से, दावत को ऐलान देना है जोर शोर से देना है, खामोशी से दब के चुपके से थोड़ी देना है, वही दिन खान साहब ने अभी रिसाला में उनके उस पर आया है टाइटल के ऊपर लिखा है
फरमाते हैं कि अगर कुदरत कुछ अल्लाह को अगर शोर पसंद होता, दिलचस्प जुमला है, कहते हैं पहले फ्रंट पेज पर है कि अल्लाह को अगर शोर पसंद होता तो हर दरख्त पर लाउड स्पीकर लगे हुए होते, ये उन्होंने लिखा, उस पर इस्तिलाल फरमाया है कि अल्लाह को अगर शोर पसंद होता तो हर दरख्त पर लाउड स्पीकर लगे हुए होते। हमने कहा अल्लाह को अगर खामोशी पसंद होती तो हर दरख्त पर साइलेंसर लगे हुए होते। आखिर आप ये जो आप जोर शोर से अजान दे रहे हैं खड़े हुए, अरे अल्लाह बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है, घर में बैठ के कहिए, ईद को जा रहे हैं खामखा सड़क पर शोर मचाते हुए जा रहे हैं, इधर से भी शोर मचा रहे हैं, उधर भी शोर मचा रहे हैं, जरा ख्याल नहीं कर रहे गैर मुस्लिमों के मोहल्ले भी आएंगे, जरा नहीं सोच रहे आप ये शोर क्यों मचा रहे हैं। इसीलिए तो कि एक कान सुन ले उस आवाज को, इसको आप सुनाना चाहते हैं, क्योंकि इस बात को सिर्फ मानना नहीं है बल्कि सारी दुनिया से मनवाना भी है, और इसके ऊपर खुद चलना नहीं है बल्कि पूरे तमद्दुन को चलाना भी है। आप तो इसलिए छूटे हुए हैं ना कि आप अरबी में कहते हैं वो अरबी समझते नहीं है, लेकिन साहबे ग्राम जिस जमान में बोलते थे वो उसको अरबी को खूब समझा करते थे, और इसलिए दावत हक थी खुल्लम खुल्ला, और ये अजान भी दावत हक थी, ये कलमा दावत था और खुल्लम खुल्ला था और ऐलान था, छुपके नहीं था, क्योंकि दावत छुपके नहीं दी जाती है, कोई भी पैगाम छुप कर नहीं दिया जाता है, ये कोई चोरी नहीं है, अगर ये अमानत है और पहुंचाना है तो इसको ऐलान पहुंचना चाहिए सारी दुनिया तक। तो बतवासाउ बिल हक, अब इसके बाद जो है आपको अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जब आप ये दावत लेके उठेंगे तो चौथा मरहला फिर आपके सामने आएगा। चौथा मरहला साफ तौर से उस बात को क्लियर कर देता है जो बात मैंने आपसे अभी कही थी कि जब आप हक की दावत लेके उठें तो यह मुमकिन नहीं कि तसादुम ना हो और कशमकश ना हो, और उसका साफ इशारा मौजूद है सब्र में कि इस्तिकामत के मराहिल आएंगे। फिर जब आप हक की दावत लेके खड़े होंगे तो आपके खिलाफ खड़ा हो जाएगा पूरा माहौल, और उसमें जो आजमाइशें आपको दरपेश होंगी उनके मुकाबले में जमे रहना और साबित कदम रहना, यह ईमान का आखिरी तकाजा होगा जो आपको निभाना होगा। तो ईमान के नतीजे में आपको अमल सालिह ने जिंदगी में उस ईमान को लाना होगा अपनी, और अमल सालिह के बाद दावत हक यानी पूरे समाज में लाना होगा आपको उस दावत को, उस ईमान को, और उसके बाद भी सब्र की जो मुश्किलात आएंगी उनका मुकाबला करना होगा और साबित कदम रहना होगा आप उस राह के अंदर। तो ये वो सफर है जो ईमान से शुरू होकर और इस्तिकामत के ऊपर जाके खत्म होता है। ईमान बनता है अमल, और अमल बनता है दावत, और दावत बनता है इस्तिकामत, और यहां से शुरू होकर वहां तक वो पहुंचता है। और अगर इसी बात को मैंने कई बार आपको जो है रिवर्स वे में समझाया है कि अगर इसका मतलब यह है कि अगर सब्र नहीं आपके अंदर, अगर हालात के झक्कड़ों में आप जमते नहीं और आप सर झुका देते हैं बादल के आगे और साजिशों के आगे, दिल टूट जाता है, हिम्मत छूट जाती है आपकी, तो इसका मतलब यह कि आप सही माना में दावत हक दी नहीं थी आपने। अगर बादल आपको परेशान नहीं कर रहा है, अगर आपकी राह में फूल बिछा रहा है, अगर आपके कलमे को सरांखों पर ले रहा है, तो इसका मतलब यह है कि आपने कोई सच्ची दावत दी नहीं थी। सच्ची दावत देते तो वो मराहिल आते जो अंबियाए किराम की राह में आते हैं, जो सहाबे किराम की राह में आए थे, जो हुजूर अकदस की राह में आए थे, वो मराहिल तो आते लेकिन क्यों नहीं आ रहे? ये मराहिल क्यों नहीं आ रहे? इसलिए कि वो राह नहीं है। हम जिस राह तक यहां स्कूल तक आए और वापस में वो सारी गलियां वो मोड़ हमको ना मिले, तो इसका मतलब यही तो होगा कि वो राह नहीं है। तो अगर हुजूर अकदस की राह में, सहाबे किराम की राह में, अंबियाए किराम की राह में, इस ईमान और दावत की राह में जो मराहिल आए अगर हमारी राह में ना आए, तो साफ जाहिर है कि ये वो दावत नहीं है, ये वो ईमान नहीं है, ये वो अमल सालेह नहीं है। उल्टा आप इसको ले जाइए कि अगर वो इस्तिकामत नहीं तो आपने दावत नहीं दी थी, और दावत नहीं दी थी तो क्यों नहीं दी थी? इसलिए कि हकीकी माना में अमल सालेह आप में आया नहीं था, और अमल सालेह क्यों नहीं आया था? इसलिए कि आपके दिल में ईमान नहीं था। ईमान होता तो फिर अमल होता, और अमल होता तो तवासी बिल हक, और तवासी बिल हक होता तो तवासी बिल सब्र भी होता। ये पूरी एक चैन थी जिसकी वजह एक के बाद दूसरे के नतीजे में निकलनी चाहिए थी, नहीं निकल रही है, तो आप ईमान का दावा ही झूठ कर रहे थे, वो दावा ही आपका झूठ था, और उस पर मेहनत के दावे ही आपके गलत थे। और जब ये बात है तो हम यूं भी कह सकते हैं फिर कि अल्लाह को जब किसी कौम को खड़ा करना होता है तो जरूरी नहीं है कि उसकी तरबियत का अमल सीधी तरफ से किया जाए, ये कोई जरूरी नहीं है। आजमाइश के मराहिल आते हैं। हुजूर अकदस ने फरमाया कि इब्तिला ज़रूरी है, दावत हक में इब्तिला ज़रूर आती है, यकीनी तय है कि इब्तिला दावत हक के लिए, इसकी कामयाबी के लिए ज़रूरी है, और इब्तिला के नतीजे में नुसरत आती है हक की हमेशा, ये शहादत है कुरान करीम की। हत्ता इज़ यसर रसूल वज़न्नू अन्नहुम क़द कुज़िबू जाअहुम नसरुना, कुरान करीम कहता है इब्तिला के नतीजे में जब रसूल भी चीख उठते हैं कि अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती, तो उस वक्त हमारी मदद आती है। हिजरत
हुजूर अकदस अलैहिस्सलाम की जिंदगी पेश आई ताइफ में, हुजूर अकदस ताइफ में खड़े हैं, पत्थर लोग आपके मार रहे हैं, आपके पैर जो है नालायन मुबारक खून से भरे हुए हैं, आपकी पेशानी मुबारक से खून जारी है, पत्थर लगे होठों से आप दुआ मांग रहे हैं अपनी कौम के लिए, रहमत की दुआएं मांग रहे हैं, क्या बेबसी का हाल है अल्लाह के रसूल का? वो जो महबूब खुदा है, वो महबूब खुदा एक इशारा करें तो जमीन आसमान दहल जाएं, अर्श बड़ी हरकत में आ जाए। हदीस में आता है कि अल्लाह फरिश्ते पहाड़ों का फरिश्ता आया, कहा कि अल्लाह के रसूल अगर आप इजाजत दें तो ताइफ के दोनों सिरों पर खड़े पहाड़ आपस में इस तरह मिला दूं कि ये कौम चकनाचूर हो जाए। और ये बदकिस्मत जमीन जिसकी जमीन पर आपके लहू के कतरे गिरे हैं, ये नष्ट नाबूद हो जाए। लेकिन रसूल खुदा ने फरमाया कि नहीं, ज़ैद इब्ने हारिस जो आपके मुंह बोले बेटे हैं, आंखों में आंसू भराते हैं, कहते हैं कि या रसूल, आप इनके लिए हिदायत की दुआएं मांगते हैं, इनके लिए रहमत की दुआएं मांग रहे हैं, आप ये दुआ भी तो मांगिए कि ये बदकिस्मत जमीन बर्बाद हो जाए जिसने आपके पत्थर मारे, जिसने आपका यह हाल किया कि आप बेहोश होकर के चट्टानों पर गिर पड़े और आपके बेहोश वजूद को मुझे अपने हाथों पर लाना पड़ा। रसूल खुदा फिर भी दुआएं रहमत मांग रहे हैं उनके लिए। लेकिन क्यों है ये दिन उस रसूल के लिए जो हबीब खुदा है, जो खातम नबीन है, जो रसूल आखिरुज़्ज़मा है, उसके लिए ये वक्त, ये मरहले क्यों हैं? इसलिए कि ये रसूल का यौम इब्तिला है। ताइफ के दिन अल्लाह ने पूरी कायनात को दिखाया कि लो देखो हमारे रसूल को आजमा लो, जैसे चाहो परख लो, तुमने इनको घर में बंद भी किया, तुमने इनके पत्थर भी मारे, तुमने इनको घसीटा भी, लेकिन इनके पाए सबात में जरा भी लग्जिश ना आई। और जब कोई कौम और जब कोई फर्द ये साबित कर दे कि वो इब्तिला के मरहलों में साबित कदम रहता है तो अल्लाह की नुसरत के दरवाजे खुल जाते हैं। इसलिए ताइफ के नतीजे में हिजरत के दरवाजे खुले और ताइफ के फौरन बाद हुजूर अकदस ने हिजरत फरमाई। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आजमाया अल्लाह तआला ने कि अपने बेटे को कुर्बान करो, पुत्र दान सबसे मुश्किल होता है कहा जाता है, आदमी हर चीज कुर्बान कर सकता है, अपने बेटे को कुर्बान नहीं कर सकता। सबसे कीमती कुर्बानी खुदावंद कुद्दूस ने मांगी और जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस कुर्बानी को देने के लिए तैयार हुए तो कुरान करीम ने कहा वैजिब तला इब्राहिम रब्बहु बिकलिमातिन फातमहुन قال انی جاہلک للناس اماما। इब्राहिम को खुदा ने आजमाया कड़ी आजमाइश में और वो खरा उतरा तो मैंने कहा कि हाँ इब्राहिम, मैं तुझको सारी दुनिया का इमाम बनाऊंगा। इब्तिला के नतीजे में, आजमाइश के नतीजे में खुदा ताला कामयाबी के दरवाजे खोलता है। और अहज़ाब के दिन सहाबे किराम का यौम इब्तिला था, हुनालिका इब्तुलिया अल मोमिनून, कुरान करीम ने कहा कि उस दिन तमाम सहाबे किराम आजमाए गए और झकझोर डाले गए, उनके दिल हलक में आ गए। लेकिन ताइफ के नतीजे में हुजूर अकदस को हिजरत का रास्ता खुला और अहज़ाब के नतीजे में फतेह मक्का का रास्ता खुला। अज़ाब के बाद फतेह मक्का हुई जिसमें सारी दुनिया, सारे अरब में इस्लाम का परचम लहराया। तो आजमाइशें कामयाबी की राह खोलती हैं, खुदावंद कुद्दूस का कानून है। और जब किसी कौम पर आजमाइश होती है तो इसका मतलब ये कि खुदा कामयाबी की राहें खोलना चाहता है, कामयाबी की राहें खोलना चाहता है। तो मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था कि तरबियत का ये अमल उल्टा भी हो सकता है, यानी अगर खुदा आपको आजमाइश में डालना चाहता है और खुदा आप पर आजमाइशें ला रहा है और खुदा अगर आपके हालात के झक्कड़ों में आपको खड़ा कर रहा है, जिन पौधों की जो है जड़ें नाजुक होती हैं उनके तने इस तरह से ताकतवर किए जाते हैं कि अल्लाह ताला तेज झक्कड़ों से उनका मुकाबला कराता है और वो नाजुक पौधे तनावर दरख्त बन जाते हैं। ये खुदा ताला उनकी जड़ मजबूत करने का इंतजाम करता है। तो इसी तरह अगर खुदा किसी कौम के ऊपर इब्तिला आजमाइश डालता है तो इसका मतलब ये कि खुदा उसके अंदर दावत हक की जुरत पैदा कर रहा है। और दावत हक की जुरत पैदा करने का मतलब यह है कि इसके नतीजे में अल्लाह उसको यकीनी तौर से जब एक कौम दाई बनेगी तो वह उस दावत को अपनी जिंदगी पर भी लाएगी इंशाअल्लाह। और जब लाएगी तो उसके अंदर वो ईमान जो पहले से मौजूद था वो इससे तकवीत पाएगा। यानी तरबियत का यह अमल ईमान से शुरू होकर जो सब्र पर ख़त्म हुआ था, सब्र से शुरू होकर ईमान तक भी पहुँच सकता है। मैं कहना ही चाहता हूँ कि आप जिन हालात के हम दो चार हैं इस वक्त, इसमें सूरह अल-असर हमको किस तरह से हमें पैगाम देती है वो ये, आज अगर आप देखें तो हिंदुस्तानी मुसलमान ख़ास तौर से हालात के अजीब दौराहे पर है। सेकुलरिज्म का इबाम ख़त्म हो चुका है, जिस इबाम में लोग छुपे रहते थे अब तो सफबंदी मुकम्मल हो रही है, या इधर या उधर अब तो खुल्लम खुल्ला मुकाबला हो रहा है। अब सारे इबाम ख़त्म हो गए हैं, अब दो तहजीबों का टकराव यहाँ पर शुरू हो रहा है। अब जो लोग इस इबाम में अपने आप को छुपाते रहे, दो दो चार की तरह आपको खड़ा हो जाना है, या अपने दीन के लिए या दूसरे के आगे सर झुकाने के लिए। ये हालात आपके सामने आ रहे हैं,
इन हालात में खुदा अगर पैदरपे आपको सब्र के और इस्तकामत के मराहिल से गुजार रहा है तो इसलिए कि वो आपके ईमान को मजबूत करना चाहता है, क्योंकि ईमान मुखालिफ हवाओं ही तो मजबूत होता है। जब कोई कौम हमारे मुकाबले में खड़ा होती है तभी तो हमें एहसास होता है कि हम एक अलग कौम है। जब कोई हमारे थप्पड़ मारता है तभी तो पता चलता है कि ये अलग है और मैं अलग हूं। जब कोई हमारे बच्चों का खून बहाता है तभी तो एहसास होता है कि हमारे दुश्मन है दोस्त नहीं। तो जब ये मां का आराई मुकम्मल होती है तो एक कौम को अपने वजूद का एहसास होता है और उसमें हालात का मुकाबला करने का हौसला पैदा होता है। यह तवासो बिसब्र का मरहला होता है। और जब हालात का मुकाबला करने का हौसला पैदा हो जाए तो आगे बढ़कर फिर यह होता है कि ये जो मुझे अपने निजाम की तरफ बुला रहे हैं, आगे बढ़कर मेरा दिफा यही हो सकता है कि मैं इनको अपने निजाम की तरफ बुलाऊं। क्योंकि अगर मैं खड़ा रहा सिर्फ इन्हीं की बात सुनता रहा तो ये तो मुझे वहां भी नहीं खड़ा रहने देंगे जहां मैं आज खड़ा हूं। ये तो वहां से भी पीछे मैं हट जाऊंगा। जहां मैं खड़ा हूं वहां खड़ा रहने के लिए भी जरूरी यह है कि मैं आगे बढ़ने की कोशिश करूं। जब मुकाबला हो रहा हो तो कुश्ती में यह जरूरी है अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं कि जिस जगह आप खड़े हैं उससे आगे बढ़ने की कोशिश करें। आप सिर्फ खड़े ही रहने की कोशिश करेंगे तो पीछे हट जाएंगे, पीछे हट जाएंगे। तो इस्तिकामत के मराहिल इसलिए आते हैं ताकि आपके अंदर दावत हक का हौसला पैदा हो, कदम आगे बढ़ाने का हौसला पैदा हो, ताकि आप दूसरों को अपने निजाम की तरफ दावत दे सकें, अपने दीन की तरफ दावत दे सकें। और जब आप दावत देने जाएंगे दूसरों को, अल्लाह पर ईमान, उसके रसूल पर ईमान की बात करेंगे, तो आपके अंदर जो एक अंतरात्मा मौजूद है, जो जमीर मौजूद है, क्या वो आपको नहीं उकसाएगी कि दूसरों को जिस बात की दावत मैं देता हूं वो मेरी जिंदगी में भी नजर आनी चाहिए? ये मैं उल्टा सफर कर रहा हूं। इस्तिकामत से आप दावत की मंजिलों में आ रहे हैं और दावत से फिर आप अमल सालेह की मंजिलों में आ रहे हैं। मैं दुनिया के सामने जिस निजाम का लम्बरदार बनकर खड़ा हुआ हूं, दुनिया मुझे मुसलमान देखना नहीं चाहती। दुनिया को मेरा जवाब अब यह होना चाहिए कि मैं उन्हें मुसलमान बनकर दिखाऊं। यही मेरी जीत हो सकती है, यही मेरी जीत हो सकती है। जो उनका सारी कोशिश यह है कि मैं मुसलमान न रहूं, तो मेरी कोशिश यह होनी चाहिए कि मैं मुसलमान बनकर दिखाऊं। यह अमल सालेह का मरहला होगा और इसके बाद इसके नतीजे में जो हमारे दिल में, जो हर मुसलमान के दिल में जर्रे ईमान मौजूद होता ही है, वो इस अमल साले से तकवीत पाएगा। और इस तरह से ये सफर जो पहले ईमान से शुरू होकर इस्तिकामत पे ख़त्म हुआ था, इस्तिकामत से शुरू होकर ईमान पे ख़त्म हो जाएगा। इसको हम रिपीट कर सकते हैं। ये अल्लाह ताला की इनायत और तरबियत, उसकी तरबियत का ये अमल मुकम्मल भी हो सकता है। वतवासो बिलहक वतवासो बिसब्र। इन हालात में अगर आप देखें तो दावा ईमान जो है हकीकत में मसाइब और मुश्किलात के बगैर मोतबर नहीं होता। आप मुसलमान हैं, आप कहते हैं मैं ईमान रखता हूं, इस दावे के लिए मसाइब मुश्किलात का होना लाजमी है। कुरान करीम ने कहा आसिफ अन्नास ये तो रखो यकुल अमन्ना वहम लाइफ तनून। लोग ये समझते हैं कि ये छोड़ दिए जाएंगे कि हम मुसलमान हैं मुसलमान हैं और हम उन्हें आजमाएंगे नहीं। जरा सा भी आप दावा करें, किसी से कहें कि मैं आपका दोस्त हूं, वो भी आपको आजमाए बगैर दोस्त तस्लीम नहीं करेगा। तो इतना बड़ा दावा आप करें कि मैं मोमिन हूं मुसलमान हूं, तो खुदा आपको बगैर आजमाए तस्लीम कर लेगा। आजमाइश तो इस दावा ईमान के लिए नागुजीर है। हालात के चक्करों में कितना मुसलमान होने का सबूत देते हो, ये तो खुदा आजमाएगा। और जब आजमाएगा और इस्तिकामत के मराहिल से गुजारेगा तो इंशाल्लाह तुम्हारे अंदर कुव्वत अमल भी पैदा फरमाएगा। हालात से उम्मीद, और जब कुव्वत अमल पैदा फरमाएगा तो इंशाल्लाह जिंदगी में अमल साले भी पैदा फरमाएगा। और अमल साले आएगा तो ईमान जो मौजूद था ज़र्रे ईमान, वो तकवीत पाकर एक मुजस्सम और मुकम्मल ईमान बन जाएगा। इल्ला लदीन आमनू व आमिलुस सालिहात। और उस खसारे से जिसमें हम दो चार हैं, इंसानियत दो चार है पूरी, उससे हम निकल जाएंगे। ये पूरा एक चैन बनती है जो अगर आप देखें पुरानी सुन्नत की रोशनी में, एक पूरी चैन ही बनती है। तो अब ये जो मिशन है, कुरान करीब ने कहा इसके अलावा जितने भी हैं वो नाकामी वाले हैं, बर्बादी वाले हैं। ईमान, अमल साले, तवासी बिलक, तवासी बिसर के अलावा इंसान जिस राह की तरफ भी चला है वो खुसरान की राह है, बर्बादी की राह है। ना यहाँ कामयाब ना वहाँ कामयाब। बस एक सवाल आखिर में रह जाता है, इस पे दर्स ख़त्म हो जाता है। आप कहते हैं कि जो ये सफ़र कामयाबी भी ख़त्म होता है, इसके अलावा जो भी सफ़र है वह नाकाम, ना यहाँ कामयाब ना वहाँ कामयाब। लेकिन हमने तो ये सफ़र कामयाबी भी ख़त्म होते कभी देखा नहीं। हमने तो अहले हक को हमेशा टकरे खाते हुए देखा, हारते हुए देखा है। हम तो बादल की वलवला अंगेजी देख रहे हैं दुनिया में, उसी का दौर है, उसी का वलवला है, उसी का गलगला है। आप कहाँ, कितने दिन आप दुनिया में रहे, सर उठा के जिए? आप तो दूसरों के फेंके हुए टुकड़े खाते हैं, दूसरों के लुकमों की जगाली करते हैं आप, और आप कह रहे हैं कि हम फतेहयाब रहने वाले और हम खसारे से बचने वाले और सारी दुनिया खसारे में पड़ने वाली।
ایمان عمل صالح تواسی بلاغت تواسی بھی صبر والے نہ دنیا میں خسارہ کھاتے ہیں نہ آخرت میں خسارہ کھاتے ہیں. اور ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ آپ ہی خسارے میں ہیں اور ہم فائدے میں ہیں. ہم تو اسلام کی تحریک کو کبھی بھی برتر بالا دیکھتے نہیں, تاریخ میں ہارتے ہوئے دیکھتے ہیں ہمیشہ. اس مشن کے لیے جو ہے خسر ہمیشہ آپ کی زندگی میں ہم نے دیکھا ہے. یہ قرآن جو وعدہ کرتا ہے یہ تو ہم نے کبھی دیکھا نہیں, کبھی کامیاب ہوتے دیکھا نہیں. چیچنیا میں آپ ہار گئے, بوسنیا میں آپ ہار گئے, افغانستان میں آپ ہار گئے, تاریخ میں ہر جگہ آپ ہمیشہ ہارتے آئے. باطل کا جھنڈا لہراتا رہا, آپ نے دنیا کو کیا دیا؟ آپ تو دنیا کے مانگے ہوئے اصولوں پہ چلتے رہے, دنیا کچھ دے بھی نہیں سکے کوسنے کاٹنے کے علاوہ, آپ اتنی بڑی بات کیوں کہتے ہیں؟ بس آپ یہ پوچھ سکتے ہیں. قرآن کریم تاریخ کو پیش کر کے دعویٰ کر رہا ہے کہ انسان خسارے میں ہے اور ایمان والے فائدے میں, حالانکہ ایمان والے خسارے میں ہوتا رہا انسان فائدے میں ہے. الٹی بات کیوں کہہ رہا ہے قرآن کریم؟ صرف یہ بات آپ کر سکتے ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ جو اس مشن کے لیے اٹھتے ہیں حقیقی معنی میں, وہ کبھی خسر اور کبھی گھاٹے سے دوچار نہیں ہوتے. قرآن کریم نے جو بات کہی اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. یہ تحریک جو ہے اللہ تعالیٰ نے دعویٰ فرمایا ہے اور وعدہ فرمایا ہے, کبھی گھاٹے سے دوچار نہیں ہوتی ہے. زخم کھانا یا آنسو بہانا یہ گھاٹا نہیں ہوتا. آنسو کسی مجاہد کی آنکھ سے نکلتے ہیں تو تاریخ کا اجالا بن جاتے ہیں, وہ چراغ ہوتے ہیں زندگی کا, اس کی روشنی میں لوگ قافلے چلتے ہیں, راہ پاتے ہیں. وہ گھاٹا نہیں ہے. شکست ہم نے کھائی ہو, اس کا کیا سوال؟ ہم تو مقابلے میں آئے ہی نہیں. اس کشتی کو تو ہم خالی تماشائی ہیں صرف. مقابلے میں صحیح معنی میں آئے کب؟ جو مقابلہ کرتا ہے شکست تو وہ کھاتا ہے. ہم تو صرف کمیونزم اور جمہوریت اور سیکولرزم کی لڑائی دیکھتے رہے, دور بیٹھے ہوئے اسٹیڈیم کے اندر بیٹھے ہوئے. ہم اس میں کودے ہی کہاں مقابلے کے لیے؟ اسلام کو لے کے اٹھے ہی کہاں جو شکست کا اور فتح کا سوال پیدا ہو؟ اٹھے ہی کہاں ہم؟ کون پیش کیا؟ اور جب اٹھے تو اسلام نے وعدہ ہاں یہ کیا تھا کہ ہاں کبھی بھی یہ تحریک مرے گی نہیں, یہ وعدہ ہم نے کیا تھا. بلنگ جل اللہ للکافرین علی المؤمنین سبیلا, خدا کافروں کا ارمان پورا ہونے نہیں دے گا, یہ وعدہ اللہ تعالیٰ نے کیا تھا. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہاں اسلامی تحریک مری نہیں ہے, حالانکہ پوری قوم کو ہم کھڑا کر نہیں سکے, لیکن اس چراغ کو بجھا نہیں سکا ہے کفر. شکل بدل بدل کر ہمیشہ یہ مشن کی تحریک جلتی رہی, ایک کے بعد ایک کبھی مری نہیں. روپ بدل بدل کر آئی ہے. یہ حضور اقدس کی تحریک کی شکل میں تھی, اس کے بعد نہ جانے کتنی تحریکیں یا اسلام کی اٹھی. موجودہ دور میں یہ کبھی چیچنیا بن کے آئی, کبھی بوسنیا بن کے آئی, بوسنیا کا مسئلہ ختم ہوا تو افغانستان بن کے آئی, اور وقت کی تمام فرعونی طاقتوں کو لو لو کر دیا ہمارے نوجوانوں نے, لو لو کر دیا, تاریخ کا رخ پلٹ دیا پورا. اور اس دور میں اسلام کی مجدادی طاقت کا اظہار کیا. چوٹ کھانے کا نام شکست نہیں ہوتا, حوصلے ہار جانے کا نام شکست ہوتا ہے. لیکن اسلام نے چوٹیں کھائی ہوں, زخم کھائے ہوں, ایسا ممکن ہے کہ وہ تو ہمارے حضور نے بھی بہت کی لڑائی میں کھائی, لیکن حوصلے ہار جانا کہ اس تحریک کی مشل بجھ گئی ہو, ایسا کبھی نہیں ہوا. اس تحریک کو کوئی بند نہیں کر سکا, روک نہیں سکا. یہ ارمان دل سے مر گیا ہو, یہ چراغ بجھ گیا ہو اسلام کی دعوت حق کا, ایسا تاریخ میں کبھی ہوا نہیں. چوٹیں تو ایمان کا لطف اور بڑھاتی ہیں. اللہ پہ ایمان کا حقیقی مزہ ہی جب آتا ہے جب اللہ کے لیے خطرہ اٹھایا جائے, جب اللہ کے لیے چوٹ کھائی جائے. وہ سجدے جو میدان جنگ میں کیے جاتے ہیں, حضور اقدس نے دعائیں مانگی ہیں میدان جنگ میں, آپ ان کو پڑھیں تو ان کا لطف اور اس میں جو ایمان کا سوز اور گداز ہے, وہ کوئی شکست کا لہجہ تھوڑی ہے, وہ کوئی ہار تھوڑی ہے. اسے ہار نہیں کہتے, وہ تو جذبہ ہے. آنسو نکلے ہیں حضور اقدس کے بھی, اُحد کے اندر بھی نکلے جب آپ ابن اسود کو دفن کر رہے تھے, آپ کے آنسو نکلے ہیں. لیکن آنسو مجاہدوں کی آنکھوں کے آنسو جو ہوتے ہیں, جیسے میں نے عرض کیا, وہ تو اجالا ہوتے ہیں تاریخ کا. بیوہ کی آنکھ کے آنسو ٹسپے ہوتے ہیں جو زمین کی مٹی میں مل جاتے ہیں, لیکن یہ ٹسپے نہیں. مجاہدین نے جو ہے پوری تاریخ, ہمارے سارے قبرستان آباد کیے, ساری دنیا کے ہمارے لوہوں سے آج بھی آباد ہیں. ہم کہہ سکتے ہیں کسی نظریے کے لیے اتنی عظمتیں قربان نہیں ہوئیں, اتنے خون نہیں دیے گئے, اتنے جذبے نہیں قربان کیے گئے جتنے اسلام کے لیے کیے. پوری تاریخ میں یہ تاریخ زندہ ہے, کوئی اس کی مثال پیش نہیں کر سکتا ہے. تو اللہ ان کے ارمان پورے نہیں ہونے دے گا, یہ تحریک مر نہیں سکتی, یہ چراغ بجھ نہیں سکتا. اور جب کبھی اس کو صحیح معنی میں برپا کیا جائے گا, جو لوگ اس کو اپنی ہرد جان بنا لیں گے, زندگی کا حقیقی سکون یہاں بھی پائیں گے, اس دنیا میں بھی. کہ زندگی کا سکون اسباب میں نہیں ہے,
गालीचों में नहीं है, आराइशों में नहीं है, पर्दों में नहीं है, मकानों के। जिंदगी का सुकून अपने मंजिल को पहचान लेने में और अपने मकसद को पहचान लेने में है और उसको पूरा कर लेने में है। जब कोई मिशन बना ले अपना, उसके लिए वक्फ कर दे, आप देखें अपना अगर एक मकसद बना के देखें जिंदगी का, इसी इस्लाम को बना के देखें और फिर उसके लिए टाइम वक्फ करके देखें, अब देख लीजिएगा कि जितना भी सामान आराइश ज़ेबाइश के जरिए आपने सुकून हासिल किया, वो हमेशा जो है शान के साथ खड़ा रहा। कौन हरा सका इस्लाम को? कौन ताकत वरूप कर सकी इस्लाम को? आज भी क्या समझते हैं लोग के मुकाबले में आई ताकतें आ रही हैं तो क्या हम छोड़ बैठे हैं? हमारे बच्चे या हमारे नौजवान इस्लाम से बेवफा हो गए? इस दौरे ज़ुबू हाली में भी बेवफा नहीं हुए? मकसद की तरफ कम हुई है ज़रा, लेकिन ईमान की हरारत तो मौजूद है जो हर मौके पर उभर के सामने आ जाती है, जो हर मौके पर हमें एक मुसलमान बन के जिंदा रखती है। तो हकीकत यह है कि हमने इस मिशन को, इस तहरीक की मिशन को अगर दिल में जला लिया और ये समझ लिया कि हम कौन हैं और किस लिए आए हैं, तो हम ज़माने का रुख पलट सकते हैं, हम नाकामी और खसारे से बच सकते हैं दुनिया और आखिरत के, और अपनी मंजिल मकसूद को पा सकते हैं। बस ये सूरह अल-असर का पैगाम है जिसको इकबाल मरहूम ने जो है चार शेरों के अंदर पूरा समेट दिया है कि ग़ुलामी में नाकाम आती हैं शमशीरें न तदबीरें, जो हो ज़ौक़े यकीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। जो हो ज़ौक़े यकीन पैदा, यकीन मोहकम अमल पहम मोहब्बत फातह आलम, यकीन मोहकम इल्लदीन आमनु अमल पहम अमिल सालिहात तवासव बिलहक मोहब्बत फातह आलम, यकीन मोहकम अमल पहम मोहब्बत फातह आलम, जिहाद जिंदगानी में है ये मर्दों की शमशीरें, विलायत बादशाही इल्म अशिया की जहांगीरी, ये सब क्या है फ़कत एक नुक्ते ईमान की तफसीरें। कोई अंदाज़ा कर सकता है उसके ज़ोरे बाजू का, निगाह मर्द मोमिन से पलट जाती हैं तकदीरें। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا اننا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان امنوا بربكم فامنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ये जो प्रोग्राम आपने देखा ये हल्का दरसे कुरान की जानिब से किया जा रहा है और हर इतवार को बाद नमाज इशा किया जाता है और हम ये मुख्तलिफ मौजूदात पर होगा। अब जो प्रोग्राम हो रहा है ये पहली तकरीर थी जो वलसप पर हुई और आइंदा प्रोग्राम जो होंगे वो 30वें पारे की जो मुख्तलिफ आयात हैं जो हम लोग कुरान में पढ़ते हैं और नमाज में हम पढ़ते हैं, इंशाल्लाह उनकी तशरीह होगी और आप ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में आएँ।